अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम मैम, बबू का बाबा स्टार्ट करूं? हाँ जी करें स्टार्ट। दिस इज मैम वाइफ मिस्टर अली, 30 इयर्स ऑफ एज। आवाज क्लियर नहीं, आवाज क्लियर नहीं आ रही। ओके मैम एक सेकंड, मैम अब क्लियर है? जी जी बताइए। Mrs. Iram, wife of Mr. Ali, 25 years age, not formally educated, housewife. Married for last 5 years. मैम आ रही है ना आवाज? हाँ जी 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 आ रही है। एज कितनी बताइए आपने इसकी? मैम 25। एज कितनी बताइए? 45। हाँ जी। हाँ? 25। 25। ठीक है। Married for how many years? Last 5 years. ठीक है। First and non-consensuous marriage of both partners, Nali Paris. Last menstrual period on 17th of March 2021. Resident of some chuck, which is half our distance from the index hospital, where she is admitted in outpatient department on 30th of March 2021 with the presenting complaint of inability to conceive from last 5 years and lower abdominal pain from last 3 years. Lower abdominal pain kab se? 3 years. 3 years, theek hai. Patient and her husband are living together from 5 years and having regular unprotected coital activity, having no any coital difficulties previously, but now complain of pain during coitus by my patient. According to my patient, her husband age is 30 years, having normal height and build, he's a computer operator. No any comorbidities in the form of hypertension, diabetes, no any previous surgical history of pelvic, inguinal or testicular region. He is non-smoker, non-addict, and no any drug intake in the form of antipsychotics or antidepressant, radiotherapy or previous history of childhood, mumps in the childhood, and no any history of recurrent urinary tract infections. My patient is having regular menstrual cycle of 3 days by 30 with average flow, using one pad per day, homemade fully soaked pad with no history of heavy menstrual bleeding, postcoital bleeding, intermenstrual bleeding. However, patient is giving history of pain during menstruation and lower pain. Doctor Reshma, mute kar dein please. My patient is giving history of lower abdominal pain, which is gradual in onset, moderate in intensity, dull in character, radiates to her leg and her back, and aggravates by doing household work and relieved by taking medication, oral and sometimes injectable. However, this pain is increased in intensity with the onset of menstrual cycle and increase with in intensity with each passing day and resolves with the resolution of the menses. However, it remains there in the form of dull aching pain throughout. Patient is also giving history of deep dyspareunia, pain during coitus, and patient coital activity has been reduced to only one per week due to this problem. Patient is also giving history of vaginal discharge, which is gradual in onset and mild to moderate in amount, whitish in color, non-foul smelling, non-itching, but there is no history of any severe lower abdominal pain with foul smelling vaginal discharge, pelvic intervention done before, any previous history of tuberculosis or the contact with the tuberculosis patient, no any history of feeling of mass abdomen, any previous amenorrheic spell, heat and cold intolerance along with altered diarrhea and constipation, chest pain, palpitation, headache, impaired vision, discharge from the nipple. For this problem, my patient has visited to the several doctors, and she is giving history of previous history of 3 years back of some pelvic mass, in which that pelvic mass was removed, but the exact nature of the mass is not known to her, and the origin of the mass is also not known to her. However, there is no history of any tubal patency test done in the form of diagnostic laparoscopy or hysterosal angiography, and she has taken ovulation induction treatment for 3 times in the 3 years back before her surgery. And at that time before surgery, she has a complaint of pain during menstruation, which ended up into the severe lower abdominal pain, for which she was advised to have. Sorry, ye zara statement dobara se bataiye jo aap abhi bata rahi hain. Ma'am, she was having the complaint of pain during menstruation and also severe lower abdominal pain.
फॉर विच शी वॉज एडवाइज टू हैव सर्जरी ड्यू टू सम पेल्विक मैस 3 years बैक एंड आफ्टर डेट रिमूवल ऑफ डेट मैस हर पेन हैज बीन सेटल्ड बट नाउ अगेन फ्रॉम द लास्ट 3 years द पेन इज देयर एंड ग्रेजुअली इंक्रीज इन साइज एंड नाउ पेशेंट इज इन द सेम कंडीशन ऑफ सीवियर लोअर एब्डोमिनल पेन एंड पेन ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन However, for the, her husband's semen analysis has also been performed and it is found to be normal 2 years back. But no further evaluation has been carried out and she is admitted in the hospital 2 days back for the further evaluation and management and no further management plan is not known to her. Her pap smear has never been taken and previous no, she is having no any personal history of diabetes, hypertension, tuberculosis, asthma or any family history of these disorders. And she is non-smoker, non-addict, having no any in a good marital status of with her husband, and she is her husband is a shopkeeper, earning 25,000 per month, and the basic necessities of life are met with difficulty. Young lady sitting comfortably on couch, well-oriented crime place and person, answering my questions carefully with a body mass index of 28 kg per meter square. BMI kitna hai iska? BMI kitna? 28, okay. She is not looking pale and no colonic jaundice, clubbing or cyanosis was present. Her vitals are pulse is 82 beats per minute, blood pressure is 100/70 and no respiratory rate is normal and she is afebrile. Thyroid is not, horodental hygiene is satisfactory, thyroid is not enlarged, all the accessible lymph nodes are not palpable. And there is on the breast examination, breast looks normal with no mass palpable in all of the four quadrants of the breast. On chest examination, there is normal vesicular breathing with no added sound. On cardiovascular examination, apex beat is felt in the fifth intercostal space with the first and second heart sound and no added murmurs. On abdominal examination, abdomen looks flabby, moving with the respiration with sentry placentum lycus. And a scar mark in the lower abdomen was seen, which was healthy and of 7 to 8 cm. And the abdomen was soft, non-tender on palpation. And the percussion root is resonant over whole of the abdomen. On pelvic examination, vulvovagina looks normal. Speculum examination shows normal looking cervix with vaginal walls healthy. And no discharge evident at the time of examination. On bimanual examination, uterus is 6 weeks size. Antiverted, the patient was tender at the time of examination, was mildly tender at the time of examination. And there is fullness in the right adnexa, but left was clear. 6 week size आपने बताया ना यूट्रस का? Yes ma'am, normal size था, 6 week size. ठीक है. तो summarize करो आप इसको. Ma'am, 25 year married for 5 years, with husband age of 30 years, with primary infertility, having history of some pelvic surgery 3 years back, and on examination abdominal examination was unremarkable. On pelvic examination, uterus is normal size with mildly tender and right adnexal fullness, and she has taken ovulation induction 3 times, but no history of tubal patency done before. However, ये सारा कुछ बताने की समरी में जरूरत नहीं होती क्योंकि वो ट्रीटमेंट हिस्ट्री थोड़ा सा डिटेल में होती है. You just have to mention the important features of patient profile like age, uski married for how many years, living together and primary infertility and also dysmenorrhea and dyspareunia. Ye dono aapki determining features hongi for making the diagnosis. Or with the previous history of pelvic surgery for any pelvic mass 3 years back. Theek hai? And abdominal examination unremarkable and vaginal examination reveals a right-sided मैस, मतलब वो आप उसको कह सकते हैं कि उसमें फुलनेस है या मैस है, वो आप उसको उस तरह से मेंशन कर सकते हैं. तो इसमें आपका क्या डायग्नोसिस क्या है, प्रोविजनल डायग्नोसिस क्या है? मैम ऑन द बेसिस ऑफ हिस्ट्री एग्जामिनेशन एंड द मैम पहले इन्वेस्टिगेशंस ना, अच्छा डायग्नोसिस पहले बता दूं मैम. अभी आप सिर्फ हिस्ट्री और एग्जामिनेशन के बेस पे मुझे बताओगे कि आपका डायग्नोसिस क्या बना. देखो एक चीज होती है जो आपने एक डायग्नोसिस आपके जब आप हिस्ट्री ले रहे होते हो तो फौरन आपके जेन में कुछ डायग्नोसिस आना शुरू हो जाते हैं. फिर उसके बाद जब आप पेल्विक एग्जामिनेशन करते हो तो कुछ उनमें से जो डायग्नोसिस होते हैं वो आपके आपको ज्यादा उनकी प्रोबेबिलिटी लगती है. तो हिस्ट्री और एग्जामिनेशन की बेस पे ज्यादातर डायग्नोसिस बन जाते हैं विच यू फर्दर कन्फर्म बाय सर्टन इन्वेस्टिगेशन. So you must develop this art ke how to make diagnosis on history and examination alone.
फिर उसके बाद आपकी इन्वेस्टिगेशन आएंगी। तो अभी आपका क्या जो प्रोविजनल डायग्नोसिस है बेस्ड ऑन हिस्ट्री एंड एग्जामिनेशन, वो आपके जहन में क्या आया? मैम, एज माय पेशेंट इज गिविंग हैज हैविंग द कंप्लेंट ऑफ इनएबिलिटी टू कंसीव फ्रॉम लास्ट 5 years विद सीवियर डिस्मेनोरिया एंड डिस्परूनिया, सो आई एंड आल्सो द लोअर एब्डोमिनल पेन. आई एम सस्पेक्टिंग सम एंडोमेट्रियोसिस इन माय प्रोविजनल डायग्नोसिस. However, as the patient is giving history of pelvic surgery, the nature of mass is not known to her. It can be a fibroid, but usually the fibroids doesn't present with pain and the dyspareunia and the dysmenorrhea. They present with the heavy menstrual bleeding, and also the recurrence of fibroid is not so much rapid as in that case. I am suspecting इसमें फाइब्रॉइड की प्रोबेबिलिटी तो मुझे लेस लाइकली लगेगी. व्हाट एल्स कैन बी इन द लिस्ट ऑफ प्रोविजनल डायग्नोसिस? मैम, इट कैन बी सम पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज सिक्वेले लीडिंग टू ट्यूबो ओवेरियन मैसेज, बिकॉज माय पेशेंट इज गिविंग हिस्ट्री ऑफ प्रोलॉन्ग डिस्चार्ज फ्रॉम लास्ट 3 years ऑन एंड ऑफ, मॉडरेट इन अमाउंट, वाइटिश इन कलर, ऑल्सो नॉन फाउल स्मेलिंग एंड नॉन नॉट प्रियुलेंट और नॉट not purulent, but ma'am, no pelvic instrument, no history of previous pelvic instrumentation done or no any previous pelvic TB, history of tuberculosis. जरूरी नहीं होता कि हर एक में ये pelvic instrumentation की history हो. वो अगरचे एक risk factor जरूर होता है, लेकिन वो not the only cause for that. तो ठीक है, pelvic inflammatory disease. But my patient is not tender, ma'am. The tubovarian masses are tender on examination and usually are bilateral. But these features are not present in my patient, so it is in my differential, not in my provision. So the less likely possibility would be of PID. ठीक है, तो ज्यादा जो probability इसमें आपको लगती है वो है endometriosis की. और इसमें क्या हो सकता है? Ma'am, it can be some ovarian cyst leading to some torsion, hemorrhage, which resulting in a pain. But in that sequence, the pain will be of sudden in onset and of severe in intensity. And acute emergency condition. Not always. Acute and chronic torsion भी तो हो सकती है. Anyway, torsion तो एक वो acute condition हो जाती है ज्यादातर cases में. Acute and chronic वाली भी एक entity है, but less likely in this case. क्योंकि जो इसके specific features हैं, that are not consistent with the findings and with the diagnosis of torsion of ovarian cyst in any way, acute हो या sub acute हो. और इसमें क्या डायग्नोसिस बन सकता है या बस इतने ही काफी है? मैम, जरूरी नहीं होता, बहुत लंबी लिस्ट आप बताओ. उसमें जो ज्यादा प्रोबेबिलिटीज हैं, जो आपने बता दी, ओवेरियन सिस्ट हो सकती है, टीओमएस हो सकता है, एंडोमेट्रोसिस हो सकता है, क्योंकि इसमें जो चांसेस ऑफ फाइब्रॉइड हैं वो बहुत कम है, उसमें उसको जस्टिफाई करना बहुत मुश्किल होगा. नाउ टेल मी योर एवेल्युएशन वर्कअप, जो लैब वर्कअप है वो इसमें क्या होगा? मैम, इन स्पाइट ऑफ द बेसलाइन इन्वेस्टिगेशन, आई वुड गो फॉर द इनफर्टिलिटी इन्वेस्टिगेशंस इन माय पेशेंट, इंक्लूडिंग द डे 21 प्रोजेस्टेरोन लेवल, एंड मैम, आई वुड गो फॉर द हस्बैंड सीमेन एनालिसिस रिपोर्ट इफ अवेलेबल विद डेट, एंड आई वुड गो फॉर द, तो इसका हुआ होगा पहले से, उसने कहा है कि वो नॉर्मल था. Yes, ma'am. Although she is giving history and it is normal, but I want to that I want to reconfirm. She is giving history that it is done 2 years before. I just want to see if it is normal, then I would not go for the repetition. But if it I find in any abnormality in that, then I would like to repeat it. I would go for the pelvic ultrasound for the if any adnexal pathology is present in that, the site, size, origin, and the location of that pathology along with the uterine size and any bimetal adnexal pathology. And ma'am, I would go for the serum TSH level as she is having the infertility of 5 years. Although there can be some other reason of this infertility, but thyroid can be a reason. As in 20% of the cases, there can be an ovulation due to thyroid and the patient is asymptomatic. I want to give the benefit to my patient so that she has came to me. So thyroid function test in a patient who is not symptomatic from that point of view and where the thyroid is not clinically visible, not palpable, and the patient is having some clear pathology leading to infertility, still you yes ma'am, ma'am aapki awaaz chali gayi thi.
यस मैम, आई वुड गो फॉर डैट बिकॉज ऑल्सो पेशेंट इज नॉट गिविंग एनी हिस्ट्री ऑफ डैट, बट द सीरम आ टीएसएच लेवल. रही है आवाज? यस मैम, अब आ रही है. आपको आ रही है मेरी आवाज? यस हाँ जी, मुझे तो आ रही है। तो मैम, द क्या टीएसएच इसमें लेवल, जस्टिफाइबल है? यस मैम, द टीएसएच लेवल इन अ एडिक्वेट रेंज इज बेनिफिशियल फॉर द इम्प्लांटेशन एंड फॉर द कंसेप्शन. सो आई वुड गो फॉर दैट, इवन द That पेशेंट I इज agree इम्प्लांटेड. with, but my question is that in presence of a clear-cut pathology leading to infertility and the patient not having symptoms, चलो symptoms को तो हम overlook कर सकते हैं, and in some cases we do get this test, but not is you cannot justify the thyroid function test as primary investigation in this case where you have a clear-cut pathology. ठीक है, मैम, वेयर इसमें कैन इसमें वी, जाहिर है आपके डायग्नोसिस में टॉप पे एंडोमेट्रोसिस ही आएगा, एंड व्हेन यस मैम, एंड इफ यू आर हैविंग दिस पैथोलॉजी ऑलरेडी, तो फिर उसमें थायराइड फंक्शन टेस्ट के को कराना बहुत आप स्ट्रांगली उसको जस्टिफाई नहीं कर सकते। यस मैम, यू आर वेरी राइट, बट देयर कैन बी अ को एग्जिस्टेंट थायरॉइड डिसफंक्शन. आई जस्ट वांट टू रूल आउट दैट, बट यू आर राइट, देखो इट कैन बी कंसिडर्ड इफ देयर आप इज एक हैविंग अ पैथोलॉजी. देखो थायराइड फंक्शन टेस्ट जो इनफर्टिलिटी के केसेस में खास तौर पे ओवुलेटरी डिसऑर्डर्स ये करते हैं, तो उसमें जो है वो इस तरह के केसेस में हाँ जी, यस आई मैम, डू एग्री कि पैथोलॉजी जब इसको कुछ हो, केसेस में हम करते हैं इवन इन द एब्सेंस ऑफ द सिम्टम्स, इवन इन द एब्सेंस ऑफ क्लिनिकली पैल्पेबल थायराइड, बट ओके, दोज मतलब केसेस आर डिफरेंट, नॉट इन दिस केस, क्योंकि इसमें आप कहना चाह रहे हैं जो जस्टिफाइबल। हार्मोनल डिस्टरबेंस के केसेस होंगे या इमेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज के, उसमें मस्ट होगा, लेकिन जिसमें एविडेंट पैथोलॉजी हाँ, मिल गई है अब उसके अंदर हम. इसमें एक एविडेंट पैथोलॉजी है भी, रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल है, और इसमें कोई क्लिनिकल साइन सिम्टम्स का होना जो है वो उसको मैं सबसे एक कमजोर फैक्टर समझती हूँ, क्योंकि बाज दफा हाइपोथायरायडिज्म के केसेस में भी कोई क्लिनिकल साइन सिम्टम्स नहीं होते, खास तौर पे जो सब क्लिनिकल होते हैं, दो इट कैन लीड टू ओवुलेटरी डिसऑर्डर, सब क्लिनिकल हाइपोथायरायडिज्म में ओवुलेटरी डिसऑर्डर्स बिल्कुल हो सकते हैं, लेकिन एक ऐसे केस में जहाँ पे पैथोलॉजी मौजूद है, यहाँ पे पेशेंट का साइकिल रेगुलर है, वहां पे आपके लिए क्लियरली जस्टिफाई करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। एनीवन वांट टू गिव द ओपिनियन? यस डॉक्टर, एग्री, अगर हमें क्लियर कट पैथोलॉजी मिल रही है तो हमें नहीं करवाना चाहिए. तो उसमें जस्टिफिकेशन बहुत मुश्किल हो जाती है, जो बिल्कुल टोटली अनएक्सप्लेन्ड हो, और चाहे उसमें रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल भी है, तो उस सूरत में आप करवा सकते हो कि उस सूरत में बाज दफा इवन विद द बॉर्डर लाइन हाइपोथायरायडिज्म कैन लीड टू ओवुलेटरी डिसऑर्डर्स, कैन लीड टू मेंस्ट्रुअल इररेगुलरिटीज, क्लियरली यू हैव टू गो फॉर इट व्हेन द मेंस्ट्रुअल साइकिल इज इररेगुलर, बट इवन विद द रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल इन इनफर्टिलिटी केसेस वेयर यू डोंट फाइंड एनी अदर कॉज, अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी जिसको हम कहते हैं, ट्यूबल फैक्टर इज ओके, इसमें तो अभी हमने बहुत सारी चीजें एवेल्युएट ही नहीं की हैं, ट्यूबल यस मैम, फैक्टर ना हो, हस्बैंड फैक्टर ना हो, और उसमें कोई पेल्विक पैथोलॉजी नहीं है, तो उन केसेस में आप जरूर करवा लो, वहां तो आप जस्टिफाई कर भी सकती हो, और फिर ये भी पता होना चाहिए कि हाइपरथायरायडिज्म के कितने परसेंट केसेस होते हैं और कितने परसेंट केसेस में ये इनफर्टिलिटी वाला फैक्टर हो सकता है, और उसमें इनफर्टिलिटी का मैकेनिज्म इन हाइपरथायरायडिज्म वुड बी ओवुलेटरी डिसऑर्डर्स। ओके मैम. ओके मैम, और चलिए, एक और चीज मुझे काइंडली बता दें, जो हस्बैंड सीमन एनालिसिस की रिपोर्ट है, अगर वो हमें नॉर्मल दी जाए और 2 साल पहले की बताए पेशेंट के नॉर्मल थी, तो हमें तो रिपीट करानी है ना. फिर आप जरूर रिपीट करवा लो, 6 महीने पहले करवाया तो फिर रिपीट करवाने की जरूरत नहीं है, रिपीट करवाने की जस्टिफिकेशन मजीद उस सूरत में भी हो जाती है या जिसमें इस इंटरवल टाइम पीरियड में पेशेंट को कोई हस्बैंड को कोई मेडिकल इलनेस हो, कोई ड्रग यूज हो, या इस तरह के कोई प्रॉब्लम हो, बट इफ द हस्बैंड सीमन एनालिसिस रिपोर्ट इज दैट ओल्ड, तो फिर उसमें रिपीट आप करवा सकते हो। ओके मैम, और ये फुलनेस की, जो फुलनेस की और हाँ, मैस की, कभी फुलनेस कभी की फुल तरफ भी मैं आना चाह रही थी मैम, कि ये मुझे फुलनेस क्यूरी जो होती है कभी. आपने बताया ये एक बड़ा वेक सी चीज है, इधर यू क्लियरली मेंशन इट एज, क्योंकि देखो जहां पे बहुत क्लियर सिस्ट होती हैं दैट आर परसीव्ड एज फुलनेस, उसमें क्योंकि उसके बॉर्डर दूसरा से फील करने वो इतना सिस्टिक मैस होता है कि आप उसको क्लियरली उसके बॉर्डर्स को डिमार्केट नहीं कर सकते, बट इन अ पेशेंट वेयर यू आर सस्पेक्टिंग द एंडोमेट्रोसिस, इसकी पूरी हिस्ट्री उस डायरेक्शन में ही जा रही है,
तो वहां पे आप पे फुलनेस का कहना जरा थोड़ा सा डाउटफुल हो जाएगा, क्योंकि इसमें फुलनेस कहना, आप अगरचे पेल्विक जो एग्जामिनेशन है उसकी सेंसिटिविटी स्पेसिफिसिटी इज नॉट दैट परफेक्ट, और उस पे पेशेंट का बीएमआई भी इतना ज्यादा नहीं है कि हम उसमें पेल्विक पैथोलॉजी को रूल आउट ना कर सके ऑन क्लिनिकल एग्जामिनेशन। एटलीस्ट अगर उसमें पेल्विक मैस साइज इज 5 सेंटीमीटर और मोर, इट शुड क्लियरली बी पेल्पेबल ऑन डिजिटल बायोमैनुअल एग्जामिनेशन। तो इसलिए उसको फुलनेस कहने की बजाय अगर पेल्विक सॉफ्ट सिस्टिक पेल्विक मैस कह दो कि उसका साइज इतना था, तो वो ज्यादा बेहतर होता है। फुलनेस को की जस्टिफिकेशन और एक्सप्लेनेशन बड़ी मुश्किल हो जाती है, तो फुलनेस की बजाय उसको मैस का ही आप उसमें नाम दो, चाहे उसको सॉफ्ट सिस्टिक कह दो। ठीक है, ओके और मैम इनएबिलिटी टू कंसीव कह सकते हैं ना प्रेजेंटिंग क्या कंप्लेन, या प्राइमरी इनएबिलिटी टू कंसीव कह सकते हैं या प्राइमरी इनफर्टिलिटी या सब फर्टिलिटी कहें? आप सब फर्टिलिटी को उसका लफ्ज़ ज्यादा, इनफर्टिलिटी बेसिकली उससे जहन में ये आता है कि पेशेंट इज नॉट एबल टू कंसीव एट ऑल। मैम अभी तक हमने इनएबिलिटी टू सारे कंसीव का भी उसके तो यही मतलब आएगा, इनएबिलिटी टू कंसीव सब का भी यही फर्टिलिटी का मतलब इनफर्टिलिटी। है कि शी इज स्टिल एबल टू, बट देयर इज सम डिले ड्यू टू सम फैक्टर्स, चाहे वो कोई मैम पेल्विक पैथोलॉजी हो, चाहे वो उसमें, अभी तो हमने ट्यूबल फैक्टर्स को भी नहीं देखा। अभी हमें हस्बैंड सीमेन एनालिसिस रिपोर्ट को अगर हम ठीक भी एग्री कर लें, तो अभी बहुत सारी चीजें तो उसकी एवेल्युएट ही नहीं हुई है, तो हाउ मैम वी कैन प्राइमरी लेबल सब दिस फर्टिलिटी केस। सही रहेगा ना प्रेजेंटिंग सब कंप्लेन में? फर्टिलिटी या इनएबिलिटी टू कंसीव इज ऑल्सो ओके। ओके ठीक ठीक है, है मैम। मैम एंड देन फर्दर आई वुड गो फॉर द एज मैडम पेशेंट इज ने एक गिविंग क्वेश्चन हिस्ट्री पूछा ऑफ था। ट्री। सॉरी जी मैम, एक क्वेश्चन पूछा था कि आप कह रही हैं कि बायोमैनुअल एग्जामिनेशन पे हमें जो है ना वो कहना चाहिए कि सॉफ्ट सिस्टिक मैस ऑफ दिस ग्रेटर देन 5 सेंटीमीटर या अगर इस अगर तरीके से, मतलब ये लेकिन फुलनेस मैम का जो है ना वो दूसरी प्रिसाइज टर्मिनोलॉजी, तो फिर यही होगी फुलनेस। तो अब तब आपको फील होती है जब उसमें कोई अबनॉर्मल पैथोलॉजी वाला एडनेक्सल मैस नहीं है। अगर ये क्लियरली अगर ये नोडुलर हो, ये एडहेरेंट हो, विद रिस्ट्रिक्टेड मोबिलिटी हो, या उसमें सॉलिड सिस्टिक एरियाज वाली चीज हो, दैट इज क्लियरली पेल्पेबल। बट इन सम केसेस वेयर इट इज क्लियर सिस्टिक मैस है, तो उसमें उसको फुलनेस की तरह से वो फील होता है, उस केस में फिर उसको सॉफ्ट सिस्टिक आप कह सकते हैं। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल थी कि आप उस लफ्ज को इस लफ्ज में कन्वर्ट कर दें, लेकिन अगर ये जो आपको उसकी कंसिस्टेंसी या उसकी जो सारा टेक्सचर जो लग रहा है, वो सब चीजें आपने मेंशन करनी होती हैं ऑन बायमैनुअल एग्जामिनेशन, तो फुलनेस की टर्मिनोलॉजी से ज्यादा बेहतर होता है कि आप उसको प्रिसाइज टर्मिनोलॉजी में बात करें। ठीक है, मैम लेकिन फुलनेस एक बहुत एंडोमेट्रियोसिस अच्छी नाम है भी जिसे समझ कुछ नहीं आता। तो, मैम एंडोमेट्रियोसिस भी तो सिस्टी की होगा ना, जब हम बायमैनुअल पे करेंगे सिस्ट तो भी होगा, सिस्टी लेकिन की। एंडोमेट्रोसिस खास तौर पे जो रिकरेंट हो, क्योंकि इसकी हिस्ट्री के हिसाब से यही लगता है कि इसकी प्रीवियस सर्जरी भी इसके हिसाब से हुई हुई है, एंडोमेट्रोसिस के पॉइंट ऑफ व्यू से ही हुई, यस मैम बिकॉज बिकॉज शी हैड द सेम सिम्टम्स 3 इयर्स बैक, एंड देन शी अंडरवेंट द सर्जरी एंड द पेन वॉज रिलीव्ड, एंड नाउ शी हैज रिकरेंस ऑफ द सिम्टम्स, सो देयर इज हाई प्रोबेबिलिटी ऑफ एंडोमेट्रोसिस। ठीक मैम, है, तो बाय मैनुअल पे एक सिंपल सिस्टिक मैस में और एक एंडोमेट्रियोटिक सिस्ट में किस तरह डिफरेंशिएट करेंगे? देखो उसमें जो एंडोमेट्रोटिक सिस्ट होती है उसके साथ यूजुअली खास तौर पे जो रिकरेंट हो, जो लॉन्ग स्टैंडिंग हो, उसकी लिमिटेड मोबिलिटी भी होती है। ठीक है, बहुत बड़ी सिस्ट हो तो वो लिमिटेड मोबिलिटी उसके साइज की वजह से हो सकती है, बट अ स्मॉल सिस्ट कैन बी मोबिलाइज फ्रॉम साइड टू साइड, ऊपर नीचे भी बार दफा आप कर सकते हो। लेकिन जो एंडोमेट्रोसिस वाली सिस्ट होती है उसमें रिस्ट्रिक्टेड मोबिलिटी नॉट ओनली ऑफ दैट सिस्ट बट ऑल्सो ऑफ द यूट्रस, और इसके अलावा उसकी थिक कंसिस्टेंसी होती है यूजुअली, एंड इट्स टेंडर टू टच, ज्यादातर केसेस में इट्स टेंडर टू टच। अगर जो टेंडरनेस आपने इसकी बताई तो है, और इसमें माइल्ड मॉडरेट स्वेयर वाली बात नहीं होती, स्वेयर का मतलब है एक्यूट एब्डोमेन, उस तरह की चीज तो अमूमन एंडोमेट्रोसिस में नहीं होती, लेकिन इसको आप टेंडरनेस है तो टेंडरनेस है, उसमें माइल्ड मॉडरेट को डिफ्रेंशिएट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फिर उसमें उसके उसको कैसे आपने एलिसिट किया, वो फिर उस तरह के सवालों को आपको एक्सपोजर हो सकता है। ओके मैम ठीक है। जी मैम आई वुड गो फॉर द प्रीवियस सर्जिकल नोट्स टू सी द ओरिजिन एंड द नेचर ऑफ द मैस एंड ऑल्सो द हिस्टोपैथोलॉजी रिपोर्ट इफ अवेलेबल। एंड मैम एंड आई वुड गो फॉर द मैम एज मैरिड फॉर 5 years एंड आई वुड गो फॉर द ट्यूबल पेटेंसी टेस्ट इन द फॉर्म ऑफ हिस्टेरोसल्पिंगोग्राफी। एंड मैम पहले इनकी रिपोर्ट्स आएंगी तो फिर आगे कुछ कंक्लूड।
अच्छा, अब इनकी रिपोर्ट्स क्या अवेलेबल थी वो भी मुझे बता दें। मैम 7 सेंटीमीटर का एंडोमेट्रियोटिक सिस्ट था इन लेफ्ट ओवरी बस ठीक का, है। और विद लो लेवल्स इकोस थे एंड सॉलिड एरियाज भी थे। हाँ चलें ठीक है, हम बाकी हर चीज को नॉर्मल समझ के, सारी इन्वेस्टिगेशन को नॉर्मल समझ के इसकी डिस्कशन पे फोकस करते हैं कि नाउ शी हैज रिकरेंट एंडोमेट्रोटिक सिस्ट 7 सेंटीमीटर की, एंड विद दिस क्लिनिकल हिस्ट्री बीइंग इनफर्टाइल फॉर लास्ट सबफर्टाइल फॉर लास्ट 5 ईयर्स, और इसके अलावा इसका प्रीवियस सर्जरी 3 ईयर्स बैक, तो व्हाट विल बी योर ट्रीटमेंट प्लान इन दिस केस? डॉक्टर शहनाज, एक क्वेश्चन पूछना था कि जी अगर इसे 5 ईयर्स की इनफर्टिलिटी है तो हम लैपेंडाइट टेस्ट नहीं करेंगे या हिस्टेरोसेल्फ एंजियोग्राफी करेंगे? मैं हमें उसी के वहां मैं अभी नेक्स्ट मैनेजमेंट प्लान जो है वो, इसीलिए मैंने हिस्टोसल्पिंगोग्राफी को अभी टच नहीं किया, जी ठीक अभी मैंने है ट्यूबल पेटेंसी को टच नहीं किया। मैम, ठीक आई है, वुड काउंसल माई पेशेंट मैम इन एज आई हैव द इन्वेस्टिगेशंस नाउ, सो आई विल काउंसल माई पेशेंट रिगार्डिंग अ डायग्नोसिस दैट मोस्ट लाइकली द रीजन ऑफ हर इनफर्टिलिटी एंड द पेन इन द लोअर एब्डोमेन इज ड्यू टू सम एंडोमेट्रियोसिस एंड द कंफर्मेशन विल बी आफ्टर द हिस्टोपैथोलॉजी रिपोर्ट एंड फॉर दिस वी कैन प्रोसीड फॉर द सर्जरी बट दिस वुड बी अ डिफिकल्ट सर्जरी एज द पेशेंट इज अंडरगोइंग द रिकरेंस ऑफ सम एंडोमेट्रियोसिस। For this, I am expecting some adhesions in the abdomen, and also it will be a difficult surgery to reach and to remove that endometriotic spot, and there is a risk of damage to the ovarian tissue also. And with this, we can also check the tubal patency and can further counsel the patient regarding her conception. But on the other hand, I would also counsel her that if with a successful surgery, there is a chance of 50% getting pregnant, and also 80% in the relief of the symptoms. So that I would proceed for the surgery, tell my patient about my plan of management, inform consent, anesthesia fitness, and blood arrangement, and then during the surgery, after opening the abdomen by lower transverse अच्छा incision. ठीक है, आपने इसकी सर्जरी प्लान करने से पहले काउंसलिंग तो सारी कर दी कि व्हाट आर योर एंटीसिपेटेड कॉम्प्लिकेशंस इन ड्यूरिंग दिस सर्जरी बीइंग अ रिकरेंट केस ऑफ एंडोमेट्रोटिक सिस्ट, तो आप इसकी ट्यूबल पेटेंसी अभी बिफोर सर्जरी करना चाहते हो? नहीं मैम, नहीं करना चाहती, मैं उसके साथ ही चेक कर लूंगी, ड्यूरिंग सर्जरी ही चेक करूंगी। अच्छा, तो क्योंकि पहले आपने मेंशन किया था कि आप इसकी हिस्टोसल्पिंगोग्राफी करवाओगे। एज आई एम गोइंग फॉर अ सर्जरी सो आई वुड चेक द ट्यूबल पेटेंसी टेस्ट आफ्टर द रिमूवल ऑफ दैट एंडोमेट्रियोटिक सिस्ट। एनीवन एल्स हु हैज डिफरेंट ओपिनियन फ्रॉम हर? क्या सब लोग एट द टाइम ऑफ सर्जरी ही इसकी ट्यूबल पेटेंसी चेक करेंगे और प्री ऑपरेटिवली? मैम ड्यूरिंग सर्जरी करेंगे? नहीं मैम, ड्यूरिंग सर्जरी हम करेंगे, हम लेप्रोस्कोपिक करेंगे उसको, एंडोमेट्रियल माम को रिमूव करेंगे और साथ ही हम ट्यूबल स्टेटस भी असेस कर देंगे। बेसिकली व्हेन वी आर गोइंग टू डू द लेप्रोटमी, ठीक है, तो लेप्रोटमी के टाइम पे आप उसकी ट्यूबल पेटेंसी चेक कर सकते हैं। ठीक है, इसमें ड्यूरिंग सर्जरी करना ज्यादा फिजिबल रहेगा क्योंकि आपको एग्जैक्ट एनाटॉमिकल रिलेशन ऑफ द ट्यूब और उसकी ट्यूबल पेटेंसी बाय वॉट एवर मेथड यू डू द सर्जरी, चाहे लेप्रोटमी करें चाहे लेप्रोस्कोपी करें, दोनों तरीकों से आप इसकी ट्यूबल पेटेंसी ड्यूरिंग सर्जरी चेक कर सकते हैं। ड्यूरिंग सर्जरी और स्पेशली व्हेन आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द सर्जरी, जस्ट टू सी के उसमें कोई एनाटॉमिकल डिस्टॉर्शन, क्योंकि इसमें ज्यादा जो एंडोमेट्रोसिस का मसला जो होता है वो इसमें इंट्रा ट्यूबल एडहीजन्स नहीं बनती, इसमें पेरी ट्यूबल एडहीजन्स का ज्यादा इश्यू होता है। सो देर इज नॉट मच इश्यू विद द ट्यूबल पेटेंसी इट सेल्फ, रादर इट्स बेसिकली द पेल्विक पैथोलॉजी विच लीड्स टू सेकेंडरी फिलोपियन ट्यूब पैथोलॉजी, और उसमें उसके सारे मसले होते हैं। सो इट इज मोर एडवाइजेबल टू डू द ट्यूबल पेटेंसी ड्यूरिंग सर्जरी। चलें जी, अब आगे चलें। मैडम एक क्वेश्चन था, स्ट्रेट अवे लैप्रोस्कोपी बोलें लैप्रोटमी बोलेंगे या लैप्रोस्कोपी? देखें, ये दोनों चीजें आप बोल सकते हैं, ये दोनों चीजें बोल सकते हैं। अगर आप एक गोल्ड स्टैंडर्ड की बात करें तो डेफिनेटली लैप्रोस्कोपी इज गोल्ड स्टैंडर्ड। व्हाई? बिकॉज़ मैम लेस ऑपरेशन टाइम, शॉर्टर हॉस्पिटल स्टे, एनहांसमेंट नहीं, इसमें लेप्रोस्कोपी लेप्रोस्कोपी बेसिकली आप थोड़ा सा हाई पावर मैग्निफिकेशन काम कर रहे होते हैं,
so you can resect, you can enucleate, you can manage the endometriotic cyst in a more perfect way as compared to that at the time of laparotomy. But the basic question is that of the available skill. अवेलेबल जो आपके पास स्टाफ है उस वो कितना कुछ स्किलफुल है फॉर लेप्रोस्कोपी. सो बोथ वे यू कैन स्पीक आउट अबाउट दैट थिंग. क्योंकि अगर आप ये कह सकते हैं कि हमारे सेटअप में लेप्रोस्कोपी अवेलेबल नहीं है या हमारे सेटअप में अवेलेबल कॉम्पिटेंट लोग नहीं है जो कि इसको लेप्रोस्कोपी को कर सके. अदरवाइज अगर आप एक आइडियल या एक गोल्ड स्टैंडर्ड चीज की बात करते हैं तो वो फिर लेप्रोस्कोपी ही होगी. क्योंकि लेप्रोस्कोपी में वट एवर इज द एक्सटेंट ऑफ डिजीज You can manage it. आप उसमें इवन जो इधर उधर एंडोमेट्रोटिक स्पॉट छोटे छोटे हैं ऑल दैट कैन बी मैनेज्ड ऑन लेप्रोस्कोपी. यूबल पेटेंसी भी उसमें मैनेज हो सकती है. बड़ा एंडोमेट्रोटिक सिस्ट है बड़े साइज की 7 सेंटीमीटर की है तो इसमें इसको भी आप ब्यूटिफुली मैनेज कर सकते हो एट द टाइम ऑफ लेप्रोस्कोपी. Now, suppose you have, now you are going for laparotomy. ज्यादातर केसेस में तो लेप्रोटमी ही हो रही होती है पब्लिक हॉस्पिटल्स में इधर उधर हर जगह पे. लेप्रोस्कोपी की स्किल अभी तक स्टिल गेट टू बी डेवलप्ड ऑन नेशन वाइड स्केल. तो इसमें आप करोगे कि वट इज योर एम ऑफ सर्जरी इन दिस केस. आपने उसको उसके लिए काउंसिल कर दिया, सर्जरी के लिए काउंसिल कर दिया, सारी कॉम्प्लिकेशन बता दी, आपकी एक्सटेंट ऑफ सर्जरी क्या होगी ये भी आपकी बता दी. बट व्हाट इज योर ओवरऑल ऑब्जेक्टिव एंड द टारगेट टू बी अचीव्ड ड्यूरिंग द सर्जरी इन दिस केस. मैम एज माय पेशेंट इज हैविंग द इनफर्टिलिटी फॉर 5 इयर्स एंड शी इज बीइंग कंसर्नड फॉर दैट एंड शी इज रिपीटेडली सेइंग दैट आई वांट टू गेट प्रेग्नेंट एंड आल्सो शी इज हैविंग द कंप्लेंट ऑफ लोअर एब्डोमिनल पेन. For the settlement of pain, we can give the oral treatment also. But for the infertility and that endometriotic cyst of 7 centimeter size, if we are proceeding for any assisted reproductive techniques or even at the time of surgery, we can check the tubal patency test and tubal status. For both of these conditions, we need the removal of that endometriotic cyst to increase the chances of conception to at least 60%. I would definitely go for the laparotomy to for the removal of dead cyst to get I want to give that advantage of to my patient so that after the removal of dead cyst as she belongs to some lower socioeconomic status she is not able to afford that much cost of IVF. I want to give her that advantage if there after the removal of the cyst she can get pregnant in 60%. But before going for surgery, are you sure ke there is a case, this is a case of tubal blockage? IVF ko endometriotic cyst, aapne bilkul ek nayi discussion khol di. So we were focusing on the intraoperative measurement management ke aapne uska aapka scope of surgery usme kya hoga. लेकिन आप उसकी जस्टिफिकेशन में IVF ये सारी चीजें ले आए. उसमें बेसिकली व्हाट इज द रीजन फॉर डूइंग surgery and for removing the endometriotic cyst in this case only ma'am, IVF. Yes ma'am, to get the removal of that 7 cm endometriotic cyst for improvement of the ovarian status and increases the chance of conception. My aim is that. So you think that this endometriotic cyst is compromising the ovarian reserve and by removing it it will restore the ovarian reserve, is it so? Ma'am, no, ovarian reserve not, ma'am, I am saying that due to the endometriosis have several impact on the infertility sequelae as it disrupts the ovarian function in the form of anovulation, it disrupts the tubal function as it leads to adhesion formation, also the coital dysfunction and the sperm and also disrupt the sperm's quality as the इसका जवाब ये होगा दो एंडोमेट्रोसिस कैन बी मैनेज्ड मेडिकली बाय डिफरेंट रिजीम्स. उसमें सिर्फ GNRH एनालॉग्स ही नहीं होते, बहुत सारी और भी चीजें होती हैं. लेकिन इसमें आपका जवाब ये होगा कि इन व्यू ऑफ हर प्रोलॉन्ग्ड हिस्ट्री ऑफ सब फर्टिलिटी एंड इन व्यू ऑफ हर पोअर क्वालिटी ऑफ लाइफ इन द प्रेजेंस ऑफ डिस्पेरोनिया एंड डिस्मेनोरिया एंड द लोअर एब्डोमिनल पेन doing surgery will be the most feasible option in this case, management option in this case, because it will by removing the endometriotic cyst the patient will be relieved of her symptom as well as it will increase the chances of fertility because presence of endometriosis affect the fertility in a multifocal way. iska iske bahut se ye sirf
ट्यूब तो सिर्फ एक स्ट्रक्चर है ना, ट्यूबल फैक्टर तो सिर्फ एक फैक्टर है, लेकिन ये तो तकरीबन हर लेवल पे फर्टिलिटी को इफेक्ट करता है एंडोमेट्रोसिस। और ये जो इफेक्ट है इसका, ये फॉलिकल की मैचुरेशन से लेके इम्प्लांटेशन तक चलता है, हर हर लेवल को ये इफेक्ट करता है, फॉलिकल मैचुरेशन को भी, ओवुलेशन को भी, ल्यूटियल फेज डिफेक्ट भी करता है, फिर उसकी ट्यूबल मोटिलिटी को भी इफेक्ट करता है, फिर उसके बाद इवन द इम्प्लांटेशन फेलियर्स। सो फॉर बोथ ऑफ दीज पर्पजेस, नॉट ओनली फॉर द सिम्टोमेटिक रिलीफ बट ऑल्सो टू इम्प्रूव द चांसेज ऑफ फर्टिलिटी, रिमूवल ऑफ एंडोमेट्रोटिक सिस्ट विल हेल्प इन दैट वे। इसका सिंपल और मुख्तसर सा जवाब सिर्फ इतना है, देना नहीं आया सही तरह, ठीक है। हाँ, तो इसको थोड़ा सा ना रीफ्रेस करना सीखना चाहिए कि इसको एक छोटे से सेंटेंस में आपने इसको कैसे कंपाइल करना है। चलें ठीक है, ये तो आपका ऑब्जेक्टिव हो गया। नाउ व्हाट यू विल डू एट द टाइम ऑफ सर्जरी, सपोज हम लेप्रोट में ही कर रहे हैं। मैम आफ्टर ओपनिंग द एब्डोमेन आई वुड गो फॉर ओपनिंग द एब्डोमेन थ्रू व्हाट इंसिजन, इसका प्रीवियस इंसिजन क्या था? आपने ये तो बता दिया था कि इंसिजन इसका है, लेकिन ये नहीं बताया था मिड लाइन है या फेनस स्टील है। मैम लोअर एब्डोमेन में था, फेनेस लोअर ट्रांसवर्स इंसिजन, फेनेस स्टील। मैम वो कहते हैं फेनेस स्टील का नाम डाल लें आप, लोअर ट्रांस लोअर सेगमेंट। हां तो ठीक है, इज इट इज ओके, लोअर ट्रांसवर्स भी ठीक है, वो इक्वल टू फेनेस स्टील ही होता है। तो अब इसको कब करोगे आप? पेशेंट आपके पास कितने दिनों से एडमिटेड है? मैम अभी तो दो दिन से ही है। चलें ठीक है, दो दिन से है। 17 मार्च को इसकी एलएमपी थी लास्ट। एक और चीज जो मेरी एक जो मैं बाद में भूलना जाऊं, इसमें अगर ये 7 सेंटीमीटर की एंडोमेट्रोटिक सिस्ट तो उन्होंने बता दी अल्ट्रासाउंड पे, क्या इसमें कोई ट्यूमर मार्कर कराने की जरूरत है? मैम डू यू फील द नीड ऑफ इट? No, man, the tumor markers are considered in a cases when we are suspecting some complex ovarian masses with solid structures and endometriotic cyst kya simple cyst hoti hai, complex nahi hoti? Ma'am, solid structures of greater than 7 mm. Wo to solid area jo hai wo 7 mm se agar zyada ho to. Yes, ma'am. And they can be irregular tumors. Endometriotic cyst is included in complex cyst. So, इसमें CA125 या कोई भी और tumor marker करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए? Ma'am, the risk of epithelial ovarian tumors are very low in the premenopausal age group, only 10%. And also, there is no family history of my patient previously and no any previous risk factors. Also, the risk of ovulation induction is there. But it is also a risk factor for the endometriosis. I would not go for the serum CH125 because its prognostic value is decreased in the perimenopausal age group. It aids in the endometriosis and also in the pelvic inflammatory diseases or the peritoneal irritation. It would not change my management plan and would not add any extra benefit to my management. So इसमें इसका ये है कि क्लिनिकल हिस्ट्री गोज इन फेवर ऑफ एंडोमेट्रोटिक सिस्ट विच इन मोस्ट ऑफ द केसेस इज अ सिंपल बेनाइन सिस्ट, ठीक है। अगर से प्रोबेबिलिटी ऑफ मेलिग्नेंसी इवन इन एंडोमेट्रोटिक सिस्ट इज नॉट वेरी रेयर, उसमें भी हो सकती है, पॉसिबिलिटी बिल्कुल हो सकती है उसमें, लेकिन ओवरऑल चांसेस उसके कम होते हैं। इस वजह से इसमें डायरेक्टली उस तरह से जरूरत नहीं है ट्यूमर मार्कर करवाने की, बिकॉज दैट इज एंटीसिपेटेड टू बी रेज्ड, बॉर्डर लाइन रेज्ड होंगे, तो उसमें ये मतलब उसको आप जस्टिफाई कर सकते हो फॉर नॉट डूइंग एनी ट्यूमर मार्कर्स, ठीक है। चलो जी, अब लेप्रोस्कोपी की चीज बताओ मुझे, स्टेप्स ऑफ सर्जरी इन दिस केस। Ma'am, I would look for the uterine size and the tubal status, the ovarian size, ovarian pathologies, and the evidence of the mass and its nature. On opening the peritoneal cavity, you find everything adherent together. Yes, okay, ma'am. Okay, anticipated in this case. Mein. Yes, ma'am. I have already counseled my patient regarding the risk of adhesions, and I will also involve the multidisciplinary team. Although I would try to do the adhesionolysis, but I will outweigh the risk that I will not damage any gut or any other structure in doing these adhesionolysis of these adhesions.
एंड आफ्टर दैट जनरलाइसिस आई विल लुक फॉर द मैस एंड इट्स एसोसिएशन विद द ओवरी आइदर इट इज रिमूवेबल और नॉट इफ इट इज रिमूवेबल इजिली आई विल रिमूव दैट एंड लुक फॉर द अदर ओवरी एंड द ट्यूबल स्टेटस विल डू द ट्यूबल पेटेंसी टेस्ट बाय इंसर्शन ऑफ द रूबिन्स कैन्यूला फ्रॉम द वेजाइना एंड इंसर्शन ऑफ द मिथाइलिन ग्लू. अब जब आपने एब्डोमेन को ओपन किया, थोड़ी सी एडहेशन जब ब्रेक की, यू फाइंड अ मैस, एंडोमेट्रोटिक मैस ऑफ द सिमिलर साइज जो आपको अल्ट्रासाउंड पे मिला, बल्कि 7-8 सेंटीमीटर का ही है, बट इट इज एडहेरेंट विद द यूट्रस, विद द गट, विद द ओमेंटम, ऑब्लिट्रेटिंग द पाउच ऑफ लग्डस, सो इट्स नॉट रिसेक्टेबल. इट्स नॉट रिसेक्टेबल. Yes, ma'am. उस सूरत में आपकी स्ट्रेटजी इस केस में क्या होगी? दूसरी ओवरी और ट्यूब जो है वो आपको भी नजर नहीं आ रही, बट ऑन अल्ट्रासाउंड इट वाज फाउंड टू बी ओके. यस मैम, एज बिफोर Before planning the surgery, I have undergone all of these factors and have emphasized that there is a risk of dead mat adhesions also, and for this purpose I have already involved a multidisciplinary team involving me along with the general surgeon for the removal of the adhesions. But if the mass is found to be that much adherent, that after the adhesions, removal of the adhesions, we are also suspecting that everything is adherent to the gut, to the and the other things, I would check for the any coexistent pathology which is causing this, because only the cyst of 7 cm endometriosis cannot cause these much adhesions. I will look for any it can cause. ये आप नहीं कह सकते कि सिर्फ एंडोमेट्रोसिस इसकी वजह नहीं हो सकता. और कौन सी पैथोलॉजी है जिसको आप इसके साथ को एग्जिस्टेंस होगी? तो ये क्योंकि ग्रेड 3 ग्रेड 4 एंडोमेट्रोसिस ऐसा ही होता है. यस मैम. और इसकी पहले सर्जरी हुई 3 साल पहले, उससे भी पहले का ये एंडोमेट्रोसिस चल रहा होगा. सो एंडोमेट्रोसिस ऑफ दैट मच ड्यूरेशन एंड द रिकरेंट एंडोमेट्रोसिस, पॉसिबल हो सकता है. Ma'am, I would go for the fertility sparing surgery for the preservation of the ovarian tissue as much as possible, but not causing the risk to the in gut and the other structures. And then I would check for the how it will be possible. Yes, by the help of the diathermy cautery, ma'am, I would go with the adhesion lysis. आप कॉटरी के साथ करोगे? मैंने तो बताया है कि वो बिल्कुल डेंसली एडहेरेंट है गट और मोमेंटम के साथ. मैम, देन आई वुड गो फॉर चेकिंग द ट्यूबल पेटेंसी स्टेटस. वो भी आप, वो भी बरीड अंडर द एडहेशंस. मैम, देन आई विल आउटवे द रिस्क ऑफ डैमेजिंग एनी गट और द अदर स्ट्रक्चर्स देन कंजर्वेशन ऑफ द ओवरीज, बिकॉज इट कैन place my patient at the risk of further complications if I proceed for the surgery and continue the surgery. Dr. Shazia ka jawab aaya, cyst aspiration, with which I agree. Aur isliye ki dekho, ye wo cases hote hain jisme two step procedure aap karte hain. Ye aapko maine worst case scenario bataya, kyunki supposedly if she would be a case of grade 1 or grade 2 endometriosis having clear cut endometriotic cyst which is visible and you can easily enucleate it, to usme to koi masla hi nahi hai, wo aapne nikala, nikalne ke baad aapne ovarian restoration kar di, ovarian conservation uski jo anatomical sara wo aapne kar diya, no problem in that. Aapne tubal patency bhi check kar li, wo theek hai, normal hai, sab kuch, happy ending. But what if you find it to be a case of grade 3 and grade 4 endometriosis and the condition which I have just mentioned, ke usme aapko kuch nazar nahi aa raha, ovaries bhi nazar nahi aa rahi, sirf aapko endometriotic cyst ka thoda sa hissa nazar aa raha hai, and that is densely adherent with the surrounding structures, usme aapko aur kisi anatomy ka nahi pata chal raha, it is always safe and better to go for the two step procedure. टू स्टेप प्रोसीजर का मतलब ये होता है कि आप उस टाइम पे सिर्फ सिस्ट एस्पिरेशन कर दो. सिस्ट एस्पिरेशन करने से भी उसके सिम्टम्स कम अज कम रिलीव हो जाएंगे, और सिम्टम्स रिलीव होने के साथ साथ जो उसके बाकी जो प्रॉब्लम, जैसे फर्टिलिटी का प्रॉब्लम, तो जाहिर है उसके लिए वी हैव टू गो फर्दर. लेकिन इस पेशेंट में आप सिस्ट एस्पिरेट करो, और जो थोड़ा बहुत वॉल को आप निकाल सकते हो, इवन इफ दैट इज नॉट पॉसिबल, जस्ट सिस्ट एस्पिरेशन एंड क्लोज द एब्डोमेन. इसमें ये फिर स्ट्रेटजी होती है टू वे प्रोसीजर में, ग्रेड 4 एंडोमेट्रोसिस में.
एंड देन यू गिव द पेशेंट मेडिकल ट्रीटमेंट टू डील विद दैट एंडोमेट्रोसिस, रेजिडुअल एंडोमेट्रोटिक सिस्ट जो आपने रखी, और जो इधर उधर जो एंडोमेट्रोटिक जो बाकी टिश्यू है उसको मैनेज किया, एंड देन यू गो फॉर द सेकेंड स्टेप सर्जरी लेटर ऑन व्हेन द थिंग्स हैव बीन सेटल्ड. तो उसके साथ अब डेफिनेटली बाय स्टार्टिंग द ट्रीटमेंट टू डील विद एंडोमेट्रोसिस विल डिले द प्रेगनेंट इनफर्टिलिटी फर्दर. लेकिन आपने उस प्राइमरी पैथोलॉजी को पहले डील करना है, क्योंकि अगर आप उस वक्त फर्स्ट स्टेप पे ही इस तरह का ग्रेड फोर एंडोमेट्रोसिस मैनेज करने की कोशिश करोगे, यू विल एंड यू मे एंड अप इन मैनी डिजास्टर्स. गट परफोरेशन हो सकती है, ब्लैडर का मसला हो सकता है, यूरेटर का मसला हो सकता है, और जब आप उसको समहाउ और अदर आप उसकी इतनी ज्यादा कॉटरी भी करोगे, इतनी बड़ी सिस्ट की वॉल को भी निकालोगे, तो सिस्ट वॉल को अगर चाहे वो कितनी भी आसानी से पील ऑफ हो रही हो, ग्रेड वन में जो है होता है कि आप आसानी से उसकी वॉल को इन्यूक्लेट करने के लिए उसको पील ऑफ कर रहे होते हो, एंड देन यू स्टिच द रेस्ट ऑफ द ओवरी, उसमें भी हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ ओवास आर डैमेज्ड. और जब आप उसमें कॉटरी करते हैं ओवेरियन टिश्यू में, तो स्टिल इट कैन रिजल्ट इन रिमार्केबल लॉस ऑफ द ओवेरियन रिजर्व. तो कॉटरी भी करना, उसकी इन्यूक्लेशन भी करना, जो जाहिर एक रिक्वायरमेंट तो है, ये आपने इन्यूक्लेशन करनी है, वरना रिकरेंस ऐसे ही होती जाएगी. प्रॉबेबली इसकी हो सकता है फर्स्ट सर्जरी में भी यह हुआ हो कि पार्शियल उसने एंडोमेट्रोटिक सिस्ट निकाल लियो, अब एंडोमेट्रोटिक ग्लैंड आर स्टिल देयर विद इन द ओवेरियन टिश्यू, सो दीज विल कंटिन्यू टू फंक्शन एंड देयर विल बी रिकरेंस ऑफ द एंडोमेट्रोटिक सिस्ट. तो इसलिए फिर उन केसेस में जस्ट टू प्रिजर्व द ओवेरियन टिश्यू एज मच एज पॉसिबल एंड टू रिड्यूस द कॉम्प्लिकेशन रेट ऑफ दैट सर्जरी, आप इसको सिर्फ सिस्ट एस्पिरेट करोगे और इसको फिर एंडोमेट्रोसिस को मैनेज करने के लिए ड्रग थेरेपी दोगे, और उसके बाद फिर सेकेंड स्टेप सर्जरी उसमें करोगे इफ नीडेड एट दैट टाइम, क्योंकि ओवेरियन टिश्यू ये सारा जो एंडोमेट्रोटिक स्पॉट्स हैं ये हो तो जाएंगे, थोड़ा सा इनपे वो रिड्यूस भी हो जाएंगे साइज में और नंबर में भी, एंड देन यू कैन स्टार्ट. सपोज अगर आपने सिर्फ इसकी सिस्ट एस्पिरेशन कर दी, तो उसमें मसला क्या है, रिकरेंस का मसला इज स्टिल देयर. आपने उसको 3 महीने ड्रग थेरेपी दी, वॉट एवर यू गिव इट, GnRH एनालॉग दे दो, डेनाजोल दे दो, प्रेमिलुटेन दे दो कंटिन्यूसली, ये सब चीजें काम करती हैं. इवन लेट्रोजोल जो है वो भी लॉन्ग टर्म बेसिस पे इन कॉम्बिनेशन विद प्रेमिलुटेन कैन ऑल्सो वर्क वेल, उससे भी उसमें जो है वो रिकरेंस नहीं होती. बट एज सून एंड द मेंस्ट्रुएशन विल बी रिस्टोर्ड, तो रिकरेंस के चांसेस है. बट बाय दैट टाइम नाउ इन दिस केस वी कैन नॉट गो फॉर द ट्यूबल पेटेंसी टेस्ट. तो इस पेशेंट में आफ्टर द सर्जरी इज ओवर, प्राइमरी सर्जरी इज ओवर, तो आप इसमें हिस्टोसल्पिंगोग्राफी से ट्यूबल पेटेंसी देख सकते हो. अब जहां पे इतनी एडियंस होती हैं वहां पे डेफिनेटली ट्यूबल फैक्टर ट्यूब स्टाइपेटेंट भी हों, स्टिल इट कैन इंटरफेयर विद द ट्यूबल मोटिलिटी. और ट्यूबल मोटिलिटी और सिलिया की मोटिलिटी ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं ट्यूबल पेटेंसी के साथ साथ फॉर नॉर्मल फर्टिलिटी. तो इसी और इन पेशेंट्स में जो एंडोमेट्रोसिस वाले होते हैं उसमें अनरप्चर्ड फॉलिकल जिसमें ओवुलेशन नहीं हो रही होती वो भी सारे चांसेस होते हैं. तो इसलिए हो सकता है आपको सेकेंड स्टेप सर्जरी पे हर हाल में जाना ही पड़े, लेकिन आप उसमें उसकी एक्सटेंट ऑफ सर्जरी को कम करने के लिए, उसमें रेट ऑफ कॉम्प्लिकेशन को कम करने के लिए फिर ये आप स्ट्रेटजी अडॉप्ट करते हैं. मैम सिस्ट एस्पिरेशन नीडल 10 cc सिरिंज से करेंगे? नहीं, वो तो सिस्ट तो आपके सामने ही है, उसमें निक दे के भी आप सिस्ट एस्पिरेशन सक्शन के साथ भी कर सकते हो. जब एब्डोमेन खुला हुआ है तो उसमें तो नीडल के साथ करने की जरूरत नहीं है, जस्ट गिव अ निक इन दैट एंडोमेट्रोटिक सिस्ट, आपको कुछ ना कुछ तो हिस्सा उसका नजर आ ही जाता है, सिर्फ आप उसको रिसेक्ट नहीं कर रहे होते हो सारे का सारा. तो वो आपने सिस्ट एस्पिरेशन कर दी, और उसमें अब देखो इसमें जो चीज होती है वो एक जो कंट्रोवर्शियल चीज है वो ये कि आप उसकी सिस्ट बायोप्सी लो या ना लो, लेकिन लेने में हर्ज कोई नहीं है. ठीक है, इसमें एक आपको एक थोड़ी सी एक फीलिंग ऑफ सिक्योरिटी बहरहाल फिर भी हो जाती है कि उसमें अगर आपको सिस्ट वॉल थोड़ा सा मिल जाती है तो उसमें बायोप्सी के लिए भी ले लो और सिस्ट को एस्पिरेट भी कर दो, और बाकी फिर आपने ये करना है जो आपको मैंने सारा बताया. लेकिन हमने ट्रीटमेंट भी दे दिया, उसके बाद भी जब हम दोबारा खोलेंगे पेशेंट को तो हमारे पास क्या प्रूफ है कि वो फ्रोजन नहीं होगा एब्डोमिन? नहीं, फ्रोजन देखो फ्रोजन तो होता ही है, लेकिन आपने मजीद प्रोग्रेशन ऑफ डिजीज को अरेस्ट कर दिया.
और कम से कम आपने उसके सिम्टम्स एलिविएट कर दिए, और इसकी उसका फायदा दूसरा, ये फ्रोजन पेल्विस तो हो गई होगा, लेकिन फिर आप पूरी फुल प्रेपरेशन के साथ उसको खोलते हो, उसमें एक्सटेंट ऑफ सर्जरी इस लिहाज से कम हो जाती है कि एंडोमेट्रोटिक स्पॉट्स उसमें खत्म हो जाएंगे, क्योंकि इतने आपने टोटल एमिनोरिया करना होता है पेशेंट में, ताकि जो इस तरह के एक्टोपिक एंडोमेट्रियोटिक ग्लैंड हैं वो फंक्शन नहीं कर रहे होते, उसमें उसकी वजह से इधर उधर हेमरेजिक स्पॉट्स नहीं बनते, एंडोमेट्रोटिक स्पॉट बेसिकली जो होते हैं। एंडोमेट्रोटिक सिस्ट में ब्लड नहीं जमा होता बाय फंक्शनिंग ऑफ दोज एक्टोपिक एंडोमेट्रोटिक ग्लैंड्स, लेकिन ये होता है कि सिस्ट का साइज बहुत कम हो जाता है, आपको छोटे साइज की सिस्ट इन्यूक्लिएट करनी पड़ती है, या उसका थोड़ा सरफेस एरिया है जिसको आपको कॉटरी करना पड़ेगा, या उसको आपको सुचरिंग उसकी करनी पड़ेगी फॉर कंजर्वेशन ऑफ द ओवरी। सो एक्सटेंट ऑफ द सर्जरी विल बी मार्केडली रिड्यूस्ड इन दैट केस, सेकेंड स्टेप सर्जरी जो आप करते हैं आफ्टर गिविंग मिनिमम 3 months थेरेपी ऑफ ड्रग थेरेपी फॉर एंडोमेट्रोसिस। तो इसमें एक्सटेंट ऑफ सर्जरी कम होती है, एडहियरेंस पे इतना बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मजीद प्रोग्रेशन ऑफ द एडहियरेंस वो एक कम हो जाती है, एक्सटेंट ऑफ सर्जरी कम हो जाती है, ठीक है। और उसमें आप पूरी फिर फुल गट प्रिपरेशन और इन सब चीजों के साथ जाती हूँ, और अगर इतना फ्रोजन पेल्विस में तो आप हमेशा फिर यूरेटरिक स्टेंटिंग के साथ भी आप जाते हैं, बिकॉज दैट यूजुअली एक्सटेंड टू द पेल्विक साइड वॉल्स। तो ये पूरी तैयारी के साथ फिर आपने जाना होता है। पेशेंट को हम ये हमने वर्स्ट सिनेरियो डिस्कस किया, दिस वॉज द वर्स्ट सिनेरियो जो किसी भी पेशेंट में हो सकता है। अब सपोज ये पेशेंट इसमें ये वाली कंडीशन नहीं है, दैट इज जस्ट द ग्रेड वन एंडोमेट्रोसिस, ठीक है। ग्रेड वन एंडोमेट्रोसिस में वेरी इजी टू मैनेज द थिंग्स, फिर उसमें ग्रेड 3 और 4 का एंडोमेट्रोसिस। मैम मैं कह रही थी कि अगर इस तरह का ही केस हो, वर्स्ट सिनेरियो एग्जामिनर थ्रो कर दे, हमने उसको दे दी ट्रीटमेंट, फिर हमने दोबारा भी ओपन किया, लेकिन हम उसको इसीलिए मैंने इसको पहले डिस्कस किया कि ये आपका वर्स्ट केस सिनेरियो होगा जो आपको एनकाउंटर करना पड़ सकता है मैम, लेकिन उसमें तो हम कुछ कर नहीं सकते, फिर आईवीएफ के आईवीएफ भी नहीं, फिर क्या काउंसिल करेंगे पेशेंट? नहीं, देखो आईवीएफ की ऑप्शन तो हमेशा ही रहती है, अगर पेशेंट में अब एंडोमेट्रोसिस के साथ भी आईवीएफ आप कर सकते हो, लेकिन इतने बड़े एंडोमेट्रोसिस के साथ डेफिनेटली क्वालिटी ऑफ लाइफ डस मैटर, क्वालिटी ऑफ लाइफ को तो आपने इम्प्रूव करना है, और अगर क्वालिटी पेन को मैनेज करने के लिए आप ड्रग थेरेपी पे जा सकते हो, बट दैट विल डिले द सब फर्टिलिटी मोर, वो उसका और ज्यादा डिले करता जाएगा। सो टू मैनेज बोथ ऑफ द थिंग्स सर्जरी इज मैंडेटरी, सर्जरी पे आप और कुछ नहीं कर सकते, एस्पिरेशन करो कम अज कम उसके सिम्टम्स रिलीव हो जाए, फैक्टर ऑफ सब फर्टिलिटी विल स्टिल बी देयर, एंड हाउ टू मैनेज इट ये फिर आपने देखना होता है कि क्या हम इसको स्पॉन्टेनियस कंसेप्शन की तरफ जाएं या इसको आईवीएफ की तरफ जाएं, दैट डिपेंड्स अपॉन मेनी थिंग्स, उस पे पेशेंट की एज, यंग एज है, फेवरेबल एज है, उसके पार्टनर की एज फेवरेबल एज है, ओवेरियन रिजर्व भी, शी इज हैविंग रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल, सो प्रोबेबली ओवेरियन रिजर्व इज नॉट अफेक्टेड, और इसमें सिर्फ एक साइज की, एक साइड की सिस्ट है, दूसरी साइड की ओवरी इज क्लियरली विजिबल ऑन अल्ट्रासाउंड, दो यू कैन नॉट सी ऑन जो हमने वर्स्ट केस सिनेरियो डिस्कस किया उसमें आप एडहियरेंस की वजह से उसको नहीं देख पा रहे, लेकिन इट इज सो ओवेरियन रिजर्व इज सपोज टू बी ओके, और हस्बैंड सीमन एनालिसिस इज ओके, ट्यूबल पेटेंसी इज ओके, सो फॉर द पेशेंट कैन गो इन बोथ डायरेक्शंस, आप उसको स्पॉन्टेनियस कंसेप्शन के लिए ओवुलेशन इंडक्शन ये भी दे सकते हो, और उसको आईवीएफ की तरफ भी ले जा सकते हो, अगर उसमें ओवुलेशन इंडक्शन के बाद उसका रिजल्ट ठीक नहीं है, और डेफिनेटली फाइनेंशियल स्टेटस भी इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट डिटरमिनिंग फैक्टर होगा, और क्योंकि ये फैसिलिटी पब्लिक सेक्टर में अवेलेबल नहीं है अभी तक, तो इसलिए ये वाली चीज भी इसमें कंसिडर हमने करनी होगी। तो आईवीएफ की ऑप्शन देना ना देना वो पेशेंट के स्टेटस के हिसाब से होगी, ठीक है। तो अब इसमें जो है वो, और इसमें क्या हम कर सकते हैं मैम, और कभी मुझे क्लास होता है कि वो कहते हैं कि ट्यूबल आपने खोला है तो आपने एंडोमेट्री रिमूव कर दिया, एंडोमेट्रोटिक सिस्ट है, लेकिन अब हम आते हैं विद द लेस सीवियर सिनेरियो, ये तो हमने बस सिनेरियो में ये किया, और इसमें ये रिकमेंडेड तरीका है कि आप 2-step प्रोसीजर करो ताकि ओवेरियन डैमेज आप ज्यादा ना करो, आप वो तो हो गया। हाँ, अब हम आते हैं, मैं दूसरा क्वेश्चन पूछ रही हूँ, कह रही हूँ कि सारा कुछ ठीक है,
आपने एंडोमेट्रोसिस रिमूव कर दिया लेकिन ट्यूब्स अभी भी पेटेंट नहीं है, अब अब हम आप क्या आते हैं करेंगे? दूसरे उसी सिनेरियो की तरफ मैं आ रही हूँ कि आप सपोज एंडोमेट्रोटिक सिस्ट जो है वो आपने आपने देख ली, आपको नजर आ गई, आपने उसको इन्यूक्लिएट कर दिया, आपने ओवरीज को रिस्टोर कर दिया, ओवेरियन कंजर्वेशन कर दी उसको, जाहिर है आपने आपका मकसद यही होता है कि आप सिस्ट वॉल को पूरे के पूरे को निकाल दो और जो भी रेजिडुअल एंडोमेट्रोटिक एरिया हैं उनको भी आप कॉटराइज कर दो, इधर उधर जो होते हैं वो सारे के सारे, क्योंकि सपोज यूट्रस के ऊपर भी एंडोमेट्रोटिक स्पॉट्स हैं या पाउच ऑफ डगलस में एंडोमेट्रोटिक स्पॉट्स हैं, अगर आप छोड़ दोगे तो वो इन्फ्लेमेटरी फ्लूइड इन द पेरिटोनियल कैविटी तो स्टिल दैट कैन अफेक्ट द फर्टिलिटी चाहे वो ओवेरियन एंडोमेट्रोमास ना भी हों. So it is important to deal with the endometriotic spots here and there in the other pelvic areas as well, along with dealing with the ovarian endometriomas. The ovarian endometrioma ko aapne kar diya, sab kuch kar diya. Ab isme jo aapka sawal ye tha ki agar farz kiya tubes patent nahi hai, to agar tubes patent na ho to aapne ye dekhna hota hai ki tubes ki patency mein masla kya hai. Is it a distal blockage? Is it a peritubal adherence, उसकी वजह से कोई ब्लॉकेज है, क्योंकि एंडोमेट्रोटिक सिस्ट में ये एक यूजुअल सिनेरियो नहीं होता कि एंडोसेल्पिंग्स जो है वो इसमें उसको कोई डैमेज हो, एंडोसेल्पिंग्स डैमेज नहीं होता, बेसिकली इसकी पेरीट्यूबल एडहियंस होती हैं जो कि ट्यूबल मोटिलिटी को इम्पेयर करती हैं एंड दैट्स वाई द ट्यूबल ट्रांसपोर्ट ऑफ द ओवम एंड स्पर्म बोथ आर अफेक्टेड, यही वजह कि इनमें एक्टोपिक प्रेगनेंसी होने के चांसेस होते हैं या वो मतलब वो उस तरह से फर्टिलिटी को इफेक्ट करेगा. तो अगर तो ट्यूब्स पेटेंट हैं तो फिर तो कोई मसला नहीं, आप ओविलेशन इंडक्शन वो सब चीजों पे चले जाओ. अगर ट्यूबल ब्लॉकेज है तो फिर देखो कि कैसा ट्यूबल ब्लॉकेज है, क्योंकि यहाँ पे जब ट्यूबल ब्लॉकेज की हम बात करते हैं तो फिर एक्सटेंट ऑफ ट्यूबल ब्लॉकेज पे भी बात होती है, यानी उसमें कहाँ का ट्यूबल ब्लॉकेज है और कितना एक्सटेंसिव है, इज इट माइल्ड, इज इट मॉडरेट, इज इट सीवियर, तो उसके हिसाब से फिर इसकी मैनेजमेंट स्ट्रेटजी देखी जाती है. क्योंकि अगर तो ट्यूबल ब्लॉकेज इज माइल्ड तो दैट कैन बी मैनेज्ड वेल, अगर आप आइडेंटिफाई कर लेते हो इसका कि इसमें क्या कहाँ का डैमेज है, कहाँ का ब्लॉकेज है, तो क्या आप उसको सर्जरी से करोगे और स्ट्रेट फॉरवर्ड यू विल गो फॉर द IVF, देन द डिस्कशन इज ट्यूबल सर्जरी वर्सेस IVF, IVF या ICSI, ART के जो भी तरीके हैं, तो फिर उसमें डिस्कशन उसमें ये होगी. तो उसमें फिर डिपेंड करता है अगेन ऑन मैनी फैक्टर्स ऑफ द पेशेंट्स, पेशेंट की एज ठीक है, उसके हस्बैंड की एज ठीक है, हस्बैंड सीमन एनालिसिस ठीक है, सिर्फ ट्यूबल पेटेंसी में मसला है, मेंस्ट्रुअल साइकिल रेगुलरिटीज ओके, ओवेरियन रिजर्व इज ओके, there is just one problem of tubal factor. So at a young age tubal factor can be managed by tubal surgery as well, kyunki agar aap usko finally restore kar lete ho tubal patency ko by doing the surgery, to ye to one step procedure hai. Iske baad aap isko jitni marzi dafa ovulation induction do, zahir hai usne koi ek hi bachcha to nahi paida karna jo IVF ya ICSI pe wo sara apna wo cost laga degi, it can help in the further reproduction as well. अब स्वेयर में तो सर्जरी का बहुत कम सक्सेस रेट बहुत कम होता है, जो स्वेयर ट्यूबल डैमेज होता है डेफिनेटली उसमें सिलिया भी डैमेज हुए होते हैं, उसमें तो करने का फिर कोई फायदा भी ऐसा नहीं होता, इवन इन द माइल्ड केसेस भी, तो मॉडरेट केसेस में, माइल्ड में सर्जरी का फायदा होता है कि इसमें मोर देन 60% सक्सेस रेट होता है, जबकि स्वेयर में जस्ट लेस देन 10% भी होता है, तो इतने कम सक्सेस रेट के साथ फिर सर्जरी का उसको एक्सपोजर देना जस्टिफाइबल नहीं होता, तो इट इज बेटर टू गो फॉर द अदर ART मेथड्स, IVF ICSI की तरफ हम चले जाए. तो इसलिए यंग पेशेंट जो बहुत ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव तरीका भी नहीं है, तो सर्जरी वर्सेस IVF को फिर आप इस तरह से डिस्कस करते हो ऑन द एक्सटेंट ऑफ ट्यूबल डैमेज, ऑन द एज एंड पैरिटी, ओवेरियन रिजर्व एंड कोएग्जिस्टेंट पैथोलॉजी, हस्बैंड सीमन एनालिसिस, कोई और ऐसी वजह तो नहीं है इनफर्टिलिटी की अपार्ट फ्रॉम द ट्यूबल डैमेज के जिसमें स्पॉन्टेनियस कंसेप्शन के चांसेस कम हों, तो इस पर फिर आपने डिसाइड करना है कि ये IVF ICSI की तरफ जाए या हम इसको ट्यूबल सर्जरी की तरफ लेके जाए. ठीक है,
मैम काइंडली ट्यूबल कैन्यूलेशन और ट्यूबल कैथेटराइजेशन इस तरह के मुश्किल वर्ड्स का नाम ये बिल्कुल आप बोल सकते हो, लेकिन ये बोलना ज्यादा फिजिबल होता है उन केसेस में जहाँ पे प्रॉक्सिमल ट्यूबल ब्लॉकेज होता है। यस मैम, अगर हाइड्रोसेल्पिंग्स वगैरह का केस है तो फिर उसमें हाइड्रोसेल्पिंग्स में नहीं, क्योंकि हाइड्रोसेल्पिंग्स में आपको जो है वो सेल्पिंगोस्टमी करनी पड़ती है। और दूसरी बात ये कि हाइड्रोसेल्पिंग्स के भी डिफरेंट ग्रेड्स होते हैं, यानी उसका हाइड्रोसेल्पिंग्स का डायमीटर कितना है। अगर उसका डायमीटर 1.5 सेंटीमीटर से बढ़ जाएगा तो सिलियरी डैमेज होने के चांसेस होते हैं, तो फिर ऐसी ट्यूब को खोलने का क्या फायदा जिसमें बिल्कुल ड्रम स्टिक अपेयरेंस हो और वो उसमें इन्फ्लेमेटरी फ्लूइड होता है ज्यादातर ऐसी पेंट अप सिक्रीशंस में। तो उसमें अगर तो ये माइल्ड टू मॉडरेट वाला है तो डिस्टल ट्यूबल ब्लॉकेज कैन बी मैनेज्ड बाय फिम्ब्रियोप्लास्टी। उसको तो सिर्फ डिस्टल एंड ब्लॉकेज है ना, जिसको आपने थोड़ा सा खोला और उसकी ट्यूब को रिस्टोर कर दिया, उसमें बहुत ज्यादा सीलियरी डैमेज नहीं हुआ होता। बट इट इज इफ इट इज मार्कडली डिस्टेंडेड जिसमें ड्रम स्टिक अपेयरेंस हो तो उसको निकालना इसलिए भी जरूरी होता है कि इवन एआरटी कैन बी अफेक्टेड, सक्सेस ऑफ एआरटी कैन बी अफेक्टेड इन द प्रेजेंस ऑफ हाइड्रोसेल्पिंग्स। हाइड्रोसेल्पिंग्स है या पायोसेल्पिंग्स है वो इन्फ्लेमेटरी फ्लूइड ही होता है। तो जब हम एआरटी की तरफ जाते हैं, जब एम्ब्रियो ट्रांसफर होता है यूट्रस में, तो वो जो सिक्रीशंस हैं जो विच आर रिटेन्ड इन दैट फिलोपियन ब्लॉक फिलोपियन ट्यूब दैट कैन गो इनसाइड द यूट्रस एंड देन कैन हैम्पर विद द इम्प्लांटेशन और उसको डैमेज कर सकती हैं जो हमने एम्ब्रियो को इम्प्लांट किया होता है, ट्रांसफर किया होता है इन यूट्रो। तो इस वजह से ये जो होता है इसको सर्जिकली रिमूव करना जरूरी होता है, या सर्जिकली ना भी अगर हम रिमूव करें तो उसका प्रॉक्सिमल एंड को हम ब्लॉक कर सकते हैं। प्रॉक्सिमल एंड को डिफरेंट पैलेट्स होते हैं, अब तो बहुत सारी चीजें आ गई हैं इसमें, तो उसके साथ हम उसके प्रॉक्सिमल एंड को थ्रू हिस्ट्रोस्कोपी ब्लॉक कर सकते हैं ताकि वो सिक्रीशन उसके यूट्रस के अंदर ना जाए आफ्टर इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर ऑफ दैट एम्ब्रियो। इज इट क्लियर? यस मैम, और अगर डिस्टल का होगा तो आप कह रहे हैं फिम्ब्रियोप्लास्टी वगैरह कर देंगे। हाँ, वरना फिम्ब्रियोप्लास्टी भी हम कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से फिर इसको हम लेके चलते हैं इन केसेस में। बट जो एक जनरल पब्लिक के पॉइंट ऑफ व्यू से होता है, हमें ट्यूबल सर्जरी की ऑप्शन हमेशा अपने जेन में रखनी चाहिए बिकॉज IVF ICSI कैन नॉट बी ऑफर्ड टू 100% ऑफ द पॉपुलेशन। सो दैट शुड बी सिलेक्टेड फॉर जो वेल सिलेक्टेड पेशेंट्स होते हैं उनमें, जैसे पेशेंट की अगर एज ज्यादा है तो उसमें तो ट्यूबल सर्जरी करने का फायदा ही कुछ नहीं, क्योंकि उसमें ovarian रिजर्व पहले ही कम होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो फर्टिलिटी में जो समझा जाता है वो पेशेंट की एज ही है, क्योंकि जब ovarian रिजर्व कम होगा यंग एज में तो डिफरेंट पैथोलॉजीज कैन बी मैनेज्ड बिकॉज ovarian रिजर्व इज यूजुअली ओके। लेकिन जो मोर देन 35 या 40 इयर्स की भी इसकी एक लिमिट होती है कि उससे ज्यादा है तो उसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड गो फॉर IVF ICSI, उसमें फिर सर्जरी पे टाइम जाया करने की जरूरत भी नहीं है। बल्कि उनमें तो अगर अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी हो तो हम ओवुलेशन इंडक्शन की तरफ भी कम ही जाते हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड वी हैव टू गो फॉर द हाईएस्ट सक्सेसफुल ART टेक्निक्स जिसमें IVF ICSI ही है, तो स्ट्रेट फॉरवर्ड फिर हम उन पे चले जाते हैं क्योंकि उस पे शी डजंट हैव मच टाइम एज रिगार्ड टू ओवेरियन रिजर्व, इसलिए फिर उसमें हमें जरा टेक्निक्स को फर्क करना पड़ता है। सो देयर आर सो मेनी डिटरमिनिंग फैक्टर्स फॉर द फाइनल मैनेजमेंट प्लान फॉर हर इनफर्टिलिटी आफ्टर मैनेजिंग हर प्राइमरी पैथोलॉजी, जैसे इस केस में था एंडोमेट्रोसिस का था। तो इस पेशेंट में फिर हम इसको एंडोमेट्रोसिस को मैनेज करने के बाद अगर कोई और कोएग्जिस्टेंट पैथोलॉजी है तो उसको भी हम फिर मैनेज उसके अपने मेरिट पे करेंगे। ट्यूबल ब्लॉकेज है, हमने ये एंडोमेट्रोसिस को तो फिर भी करना ही करना है। सपोज इसका हमने प्री ऑपरेटिवली भी किया होता और हमें पता होता कि ये ट्यूबल ब्लॉकेज है ड्यू टू सम अदर रीजंस, मे नॉट बी नेसेसरीली ड्यू टू एंडोमेट्रोसिस, लेकिन अगर किसी और वजह से भी होता तो फिर भी हमने इसकी सर्जरी तो करनी ही करनी थी बिकॉज ऑफ अफेक्ट ऑन लाइफ, क्वालिटी ऑफ लाइफ एंड अफेक्ट ऑन फर्टिलिटी। और ट्यूबल ब्लॉकेज जो है उसको हम उसके अपने मेरिट पे डिस्कस करेंगे और उसकी मैनेजमेंट करेंगे। ठीक है मैडम, एक क्वेश्चन है कि अगर हम एंडोमेट्रोमा रिमूव कर, हाँ जी बोले, आवाज नहीं आ रही आपकी। After नहीं, आपकी आवाज ब्रेक हो रही है बीच में। ट्रीटमेंट देंगे या
दोबारा बताइए। मैडम मैं पूछ रही हूँ अगर हम इसकी सक्सेसफुल सर्जरी कर देते हैं आफ्टर डेट कैन वी गो फॉर मेडिकल ट्रीटमेंट और वी लीव फॉर स्पॉन्टेनियस कंसेप्शन। देखो ये तो आपको ये तो इस चीज पे बेस करता है ना कि आपने रेजिडुअल टिश्यू कितना कुछ छोड़ दिया पीछे। सक्सेसफुल सर्जरी का मतलब यूजुअली यही होता है कि यू आर एबल टू रिमूव होल ऑफ द एंडोमेट्रोमा, उसकी सारी सिस्ट वॉल को आप नी न्यूक्लिएट कर चुके हो और बाकी और कोई एंडोमेट्रोटिक टिश्यू पीछे नहीं रह गया, तो उसमें बिल्कुल आप एआरटी की तरफ मतलब जो भी ओवुलेशन इंडक्शन या एआरटी व्हाटएवर यू हैव टू चूज फॉर इट तो आप उसमें जा सकती हो बगैर उसके जो है वो किए हुए कोई एंडोमेट्रोटिक एंडोमेट्रोसिस को मैनेज करने के लिए कोई ड्रग थेरेपी दिए बगैर भी। बट इफ यू आर नॉट दैट मच कॉन्फिडेंट कि उसमें टोटल टिश्यू रिमूव हुआ है तो इट्स बेटर टू गो फॉर द थेरेपी फॉर एंडोमेट्रोसिस फॉर फर्स्ट 3 months आफ्टर द सर्जरी एंड देन टू गो फॉर द ओवुलेशन इंडक्शन। ओवुलेशन इंडक्शन डेफिनेटली यू कैन गिव अगर ट्यूब्स पेटेंट है और हस्बैंड सीमन एनालिसिस में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो। थैंक यू सो मच मैम। ठीक है एनी अदर क्वेश्चन भी और क्वेश्चन नहीं है। इस पेशेंट की सर्जरी कब करेंगे, व्हाट इज द टाइमिंग ऑफ सर्जरी अकॉर्डिंग टू द साइकिल। ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि इसमें हम सर्जरी इसका एलएमपी कब था मैम। 17th मार्च। अच्छा तो इसकी फिर सर्जरी का एलएमपी के टाइम के साथ कोई ताल्लुक है या नहीं है मैम। मेंस्ट्रुअल साइकिल प्री मेंस्ट्रुअल फेज में जो है वो ज्यादा एंडोमेट्रियोटिक स्पॉट्स इनलार्ज हुए होंगे और ज्यादा इन्फ्लेमेशन और प्रोस्टाग्लैंडिंस रिलीज हुए होंगे तो हम इसी टाइम पे करेंगे। मतलब कोशिश हमारी ये होगी कि आफ्टर मेंस्ट्रुएशन करें या तो या फिर टाइम हो मेंसेस होने में तब हम करें, बिल्कुल प्री मेंस्ट्रुअल नहीं करेंगे या मेंसेस हुए होंगे तो भी नहीं करेंगे। बेसिकली बहुत ज्यादा इससे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये ठीक है पेल्विक वैस्कुलैरिटी इज रिमार्केबली इंक्रीज्ड इन द प्री मेंस्ट्रुअल फेज स्पेशली इन द लास्ट वीक जो बिल्कुल 1 week प्रीसीडिंग द मेंस्ट्रुअल ऑनसेट है उसमें तो वैस्कुलैरिटी काफी बढ़ गई होती है। मायोमेक्टमी इज अफेक्टेड बाय द मेंस्ट्रुअल साइकिल इसीलिए हम उसको इमीडिएटली पोस्ट मेंस्ट्रुअल फेज में करते हैं और इसी तरह से इसमें भी ज्यादा बेहतर इसमें ये होगा अगरचे डायरेक्टली उसका इफेक्ट उस तरह से नहीं होता लेकिन ज्यादा बेहतर ये होगा अगर हम इसको पोस्ट मेंस्ट्रुअल फेज में करें। आई थिंक सो। ठीक है जी और कोई क्वेश्चन या इसको हम बंद करें खत्म करें। मैडम एक कि मैम जैसे मैम आप बता रहे फ्रोजन पेल्विस थी पहले वाले शुरू में जो आपने बताया था वर्स केस। मैम आपने बताया था पहला जो ना वर्स केस था फ्रोजन पेल्विस थी जैसे उसकी। हाँ जी उसमें अगर प्री ऑपरेटिवली हमें पता चल जाता है तो हमने आपने तो सिनेरियो उस वक्त दिया था प्री ऑपरेटिवली हमें कैसे पता चलेगा मैम उसका हमने कराया है एमआरआई कराया है जैसे हमें इंफॉर्मेशन में फ्रोजन पेल्विस मुझे एमआरआई करा के कंफर्म फ्रोजन पेल्विस का फिर भी उस तरह से एडहेरेंस का तो जरूर बता देंगे। एडहेरेंस तो बाद दफा ग्रेड 1 ग्रेड 2 में भी होती है लेकिन फ्रोजन पेल्विस वाली सिचुएशन इज डिफिकल्ट टू कमेंट अपॉन। अब जैसे ओवेरियन सिस्ट में बाद दफा ओमेंटल केक तक का वो बता देते हैं एडहेरेंस का भी बता देते हैं लेकिन फ्रोजन पेल्विस का बताना जो है वो थोड़ा सा लेस लाइकली है और अमूमन एंडोमेट्रोसिस में उस तरह से एमआरआई और सीटी स्कैन उन चीजों पे अमूमन हम नहीं जा रहे होते वरना तो हमारा जो एक्सटेंट ऑफ इमेजिंग बहुत बढ़ जाते हैं। अगर पता भी चल जाता है तो हमें यही टू स्टेप प्रोटोकॉल से चलना है फिर भी हमने यही करना है फिर तो हम पहले से मेंटली भी प्रिपेयर होंगे हमने पेशेंट की काउंसलिंग भी की होगी उस हिसाब से और हमने जो है अब ये वो केसेस होते हैं जहाँ पे बहुत ज्यादा डेंस एडहेरेंस के चांसेस होते हैं गट के साथ सबके साथ तो इसलिए इनमें फिर पार्शियल गट प्रेपरेशन भी मैंडेटरी हो जाती है इन केसेस में क्योंकि गट इंजरी ब्लैडर इंजरी यूरेटरिक इंजरी वो एंटीसिपेटेड कॉम्प्लिकेशन है जो एक्सटेंसिव एंडोमेट्रोसिस वाली सर्जरी में आपको प्री हैंड पेशेंट को काउंसलिंग में बतानी होती है वरना बाद दफा लिटिगेशन इन्हीं चीजों पे आ जाती है। थैंक यू मैम। ठीक है इज इट ओके नाउ वी स्टॉप इट हियर। मैडम एक क्वेश्चन पूछना है काइंडली जी। मैडम अगर हमारे पास एक पेशेंट है 30 इयर्स की इनफर्टिलिटी प्राइमरी इनफर्टिलिटी के साथ हमारे पास प्रेजेंट करती है
फाइब्रॉइड यूट्रस, 12 साइज यूट्रस है, उसकी इरेगुलर ब्लीडिंग है मैम, हम मायोमेक्टमी या ट्यूबल पोटेंसी तो हम प्लान कर लेंगे, आफ्टर दैट कैन वी, एंड वो लो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस से है, आफ्टर दैट कैन वी ऑफर हर ओवुलेशन इंडक्शन और नीड फॉर स्पॉन्टेनियस कंसेप्शन और वी ऑफर हर एआईडी, ज्यादातर तो ये करते हैं हम, हर एक को अब जिसकी हमने ट्यूबल पोटेंसी देखने का लॉजिक क्या था वो यही था कि क्या हम इसको बाद में ओवुलेशन इंडक्शन दे सकते हैं या नहीं, तो हमने फाइब्रॉइड भी उसका निकाल दिया और उसकी ट्यूबल पोटेंसी भी चेक कर ली, सब कुछ ठीक है, बस ये है कि इसकी एडहियन प्रिवेंशन वाली चीज पे जरूर फोकस करना चाहिए, कि एडहियन प्रिवेंशन इसमें जरूर हो, वो आपने एडिक्वेट हीमोस्टेसिस की हो, जो सुचर्स हैं वो अप्रोप्रिएट किए हों, कोई रफ टिश्यू एक्सपोजर, खासतौर पर मायोमीट्रियम का एक्सपोजर नहीं होना चाहिए, इसी वजह से उसकी जो सुचरिंग टेक्निक है फाइब्रॉइड बेड की, और जब आप उसको फाइब्रॉइड को निकालने के बाद आप उसको सुचर करती हैं, उस पर बहुत ज्यादा फोकस करना चाहिए, और उसके अलावा आप उस पर कोई उस तरह से जैसे ये होता है मैश वगैरह या आप सर्जी सेल वगैरह वो भी लगा सकते हैं, ताकि डायरेक्टली उस पर वो एक रफ एरिया के तौर पर उसके साथ मोमेंटम या गट ना आके अटैच हो, क्योंकि यही एक ज्यादा जो है वो एक रिस्क फैक्टर होता है हमारे जेन में After doing my myomectomy के adherence ना बन जाए। तो अगर ये सारा कुछ ठीक है तो फिर why not we can offer her ovulation induction 30 years की है, कोई ऐसा मसला तो नहीं है। So first we should try with ovulation induction after a minimum time period of 3 to 6 months। ठीक है? तो let's मैं अगर patient को सिर्फ start में बताऊँ। जी। मैम अगर पेशेंट को सिर्फ इरेगुलर जानल स्पॉटिंग यस मैडम मैडम ये 38 ईयर्स की मैम एक पेशेंट की मैंने देखी थी उसको इरेगुलर जानल स्पॉटिंग की कंप्लेंट थी। अब मुझे एक सिनेरियो बेटा बताओ, कोई 30 कह रहा है, कोई 38 कह रहा है, एक बंदा बोले और मुझे बताए मैडम ने वो शुरू किया हुआ था। मैडम अगर ये मैडम वो वही पहले वाला स्नेजो डिस्कस कर रही है, ये पेशेंट 38 इयर्स की है मैडम, ये पेशेंट 38 इयर्स की है, फाइब्रॉइड रिमूव करने के कितने अगर 38 है तो फिर थोड़ी सी सिचुएशन देखो, एज मैंने पहले ही बताया था, एज बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, अगर ये 38 इयर्स की है तो फिर उस पे ओवुलेशन इंडक्शन पे टाइम जाया करने के बजाय स्ट्रेट फॉरवर्ड यू कैन गो फॉर IUI, फिर उसके बाद अगर वो भी 3 साइकिल फेल हो जाते हैं तो फिर उसमें आप IVF ICSI वाली ऑप्शन डिस्कस कर सकते हो, लेकिन सपोज द पेशेंट इज नॉट दैट फाइनेंशियली साउंड तो उसमें फिर ओवुलेशन इंडक्शन और IUI वाली ही ऑप्शंस रह जाती हैं, एटलीस्ट हमने उसको कुछ तो करना है ना, तो कुछ करने में अगर IVF ICSI वाली ऑप्शन वो नहीं ऑप्ट कर सकती ड्यू टू फाइनेंशियल कॉन्स्टेंट्स, तो कम अज कम उसमें आप ओवुलेशन इंडक्शन अलोन और इन कॉम्बिनेशन विद IUI दैट यू कैन ट्राई। हम कितने अर्से बाद देंगे पेशेंट को सर्जरी के, ये मोमेंट जो इसका टाइम पीरियड है वो 3 to 6 months होता है, लेकिन 3 months है या 6 months है that depends upon the extent of surgery, क्योंकि अगर तो पूरा whole thickness of the myometrium has been incised due for enucleation of that myoma, it's better to wait till 6 months, क्योंकि उसमें फिर पूरा उसको टाइम हील होने में जो पूरी फुल myometrium थिकनेस है उसको इतना टाइम हील होने में लग जाता है, तो बेहतर होता है कि उसमें, क्योंकि हमें नहीं पता ओवुलेशन इंडक्शन या IUI के बाद फिर कंसेप्शन कितनी देर बाद, तो इमीडिएटली भी हो सकती है, कुछ टाइम के बाद भी हो सकती है, तो इसलिए ये ऐसा ही है ना जैसे सर्जेरियन सेक्शन के बाद हम कहते हैं कि मिनिमम 6 months का टाइम पीरियड तो हो, हालांकि उसमें जो स्कार है वो लोअर सेगमेंट में होता है जो कि जिसमें हीलिंग और उस तरह का प्रॉब्लम नहीं होता, और ये तो अमूमन बॉडी ऑफ द यूट्रस में होता है मायोमेक्टमी का स्कार, तो इस वजह से इसमें अनफ टाइम पीरियड देना जरूरी होता है। अगर ये कोई सब सिरोजल या ऐसा था जो ज्यादा सब मतलब है जिसका थोड़ा सा पार्ट है इंट्राम्यूरल, उसमें तो पूरी फुल मायोमीट्रियल थिकनेस इज नॉट इन साइज, तो उस सूरत में आप 3 months के लिए इसको कर सकते हो, सो दैट अगेन डिपेंड्स अपॉन द एक्सटेंट ऑफ सर्जरी इन दैट केस, तो इसी वजह से इसमें 3 to 6 का टाइम पीरियड होता है। हाँ जी मैम आप बता रही थी ना मैडम 3 months और मैम 3 months उसमें क्या हाँ कर सकते हैं, बैरियन मेथड कर सकती हो ना, बैरियन मेथड कर सकती हो, लेकिन उस टाइम पीरियड में पेशेंट को वैसे ये है कि अगर पेशेंट इतना अर्सा कंसीव नहीं की, लेकिन आप उस पे छोड़ नहीं सकते, आप उस पे छोड़ नहीं सकते, फिर आपने उसको बहरहाल फिर भी कोई ना कोई कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो कि बैरियन मेथड भी ठीक है एक्सेप्टेबल, क्योंकि उसमें कोई ड्रग नहीं, उसके कोई लॉन्ग टर्म इफेक्ट नहीं होते, ठीक है।
मैम ये जो केस हमने डिस्कस किया उससे रिलेटेड क्वेश्चन था, इसकी हमने सिस्टेक्टमी कर दी है, तो इस पेशेंट को जो एंडोमेट्रियोसिस जिसका हमने आज डिस्कशन किया, इसको हम फॉरन ओवुलेशन इंडक्शन देंगे एज सून आफ्टर सर्जरी? नहीं, मतलब देखो सर्जरी करके उसको कुछ टाइम हीलिंग के लिए तो दिया जाता है ना, ऐसा तो नहीं है कि फॉरन ही देंगे. अब उसकी सर्जरी आपने की है, अगर जो यूट्राइन तो नहीं है, ओवेरियन ही है, तो कम अज कम उसमें भी कोई 3 महीने का टाइम पीरियड तो आप देते हो. अगर चाहे आप उसमें कोई स्ट्रिक्ट उस तरह से कॉन्ट्रासेप्शन वाली चीज नहीं प्रैक्टिस कर रहे होते, लेकिन यह है कि एब्डोमिनल वोंड हीलिंग और जो आपने सर्जरी अंदर से की एक्सटेंसिव सर्जरी, उसका एक अपना इफेक्ट होता है. लेट इट हील फर्स्ट एंड देन यू गो फॉर द ओवुलेशन इंडक्शन. तो इतनी भी बहुत ज्यादा, एक 25 साल की खातून में इतनी ज्यादा बहुत ज्यादा अर्जेंसी की भी जरूरत नहीं है. मैम इसको स्पॉन्टेनियस के लिए भी छोड़ सकते हैं क्योंकि स्पॉन्टेनियस के लिए ना छोड़ो, क्योंकि जिसमें 5 years की इनफर्टिलिटी है उसको स्पॉन्टेनियस के लिए फिर और कितना अर्सा छोड़ते रहोगे आप, तो इसमें डेफिनेटली यू हैव टू गो फॉर समथिंग और अदर. ठीक है मैम. मैम एक और बात, आपने क्वेश्चन किया था ट्यूमर मार्कर्स नहीं कराने की, आपने क्या जस्टिफिकेशन दी थी? देखो इसमें चूंकि क्लियरली ये केस एंडोमेट्रोसिस वाला है, जो अल्ट्रासाउंड पे भी निकला, जो कि फिर लेप्रोटमी पे भी, अभी खैर लेप्रोटमी तो नहीं हुई बट मोस्ट प्रोबेबली इट विल बी, तो उसमें चूंकि इसमें एक इन्फ्लेमेटरी, और ये भी मैंने पहले कहा था कि सी ए ट्यूमर मार्कर्स की बहुत ज्यादा वैल्यू, चूंकि रिप्रोडक्टिव एज में और बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, तो इसमें फिर उसकी सेंसिटिविटी स्पेसिफिसिटी बहुत ज्यादा मार्क नहीं होती. सो इट्स बेटर, इट्स बेटर इफ यू, क्योंकि इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स इससे क्रिएट हुआ होता है ये एंडोमेट्रोटिक सिस्ट में, तो वो भी तो फॉल्सली रेस कर सकते सी ए 1 to 5. इट विल नॉट बी अ ट्रूली इंडिकेटिव ऑफ मेलिग्नेंसी. मेलिग्नेंसी के लिए तो क्लियर कट उसकी वैल्यूज कुछ लेवल से ऊपर होनी चाहिए, जो हमने पिछले उसमें भी डिस्कस किया था कि ये 250 से ऊपर होंगी तो वो इंडिकेटिव होंगी जो है वो उसकी मेलिग्नेंसी की. तो इसमें चूंकि मेलिग्नेंसी से ज्यादा हमें एक बिनाइन पैथोलॉजी लग रही है, इसलिए इसमें कोई उस तरह से ट्रू इंडिकेशन नहीं है फॉर डूइंग द ट्यूमर मार्कर. ठीक है, थैंक यू मैम. मैम एक लास्ट क्वेश्चन, 6 to 7 centimeters का सर्वाइकल फाइब्रॉइड है, उसको हम सर्जिकल अप्रोच हमारी वजाइनल होगी? डिपेंड करता है कि उसका पेडिकल कहाँ पे है. विजाइनली भी उसको निकाल सकते हो, क्योंकि उसको अगर सिर्फ ये, बल्कि विजाइनली ही निकालेंगे अगर इसका पेडिकल जो है वो मायोमेट्रियम एंडोमेट्रियल केनाल में नहीं है तो, और अगर बहुत ब्रॉड नहीं है तो, क्योंकि जो बहुत ब्रॉड इसका जो होता है पेडिकल होता है, सपोज ये 2-3 centimeters का ब्रॉड पेडिकल है, बाज दफा फाइब्रॉइड पॉलिश जो है एंडोमेट्रियल वो अल्टीमेटली आके सर्वाइकल फाइब्रॉइड बना देता है, तो उस सूरत में शायद आपको एब्डोमिनली जरूरत पड़े. लेकिन अगर ये प्योरली सर्वाइकल फाइब्रॉइड है, तो अब सर्वाइकल फाइब्रॉइड पॉलिप और सर्वाइकल फाइब्रॉइड इटसेल्फ होना दो मुख्तलिफ चीजें हैं. तो अगर तो ये पॉलिप की तरह से है और सर्विक्स आपको ऑल अराउंड फील हो रही है या उसके एक हिस्से पे फील हो रही है, तो वो तो वेजाइनली ही होगा. लेकिन बाद दफा सर्वाइकल फाइब्रॉइड ऐसे होते हैं जो कि सब्सटेंस ऑफ द सर्विक्स में होते हैं, सब्सटेंस ऑफ सर्विक्स में. अगर ये सब्सटेंस ऑफ सर्विक्स में है एंड इट्स ये जो है ये एक पेल्विक मैस की सूरत में आपको जो पेशेंट ने प्रेजेंट किया, बट इन रियलिटी इट्स अ सर्वाइकल फाइब्रॉइड विद द यूट्रस रेस्टिंग ऑन टॉप ऑफ इट, तो वो तो डेफिनेटली एब्डोमिनरी रूट से निकलेगा. क्योंकि बाद दफा ऐसे भी फाइब्रॉइड होते हैं जो कि 20-22 week साइज के होते ही सर्वाइकल हैं, लेकिन वो पेल्विक मैस की सूरत में प्रेजेंट करते हैं, और सिर्फ आप फाइब्रॉइड पॉलिप सर्वाइकल निकाल सकते हो वेजाइनली. इसको तो फिर आपको निकालना पड़ेगा जो है वो एब्डोमिनरी, या मुझे नहीं पता आप किस सर्वाइकल फाइब्रॉइड की बात कर रहे हो, ये वो वाला है या कि पॉलिप की सूरत वाला है. ये पॉलिप वाला तो हम वेजाइनली ही निकालते हैं. मैम सर्विक्स ऑल अराउंड फील नहीं हो रही, वो ऐसे ही एज अ मास फील हो रहा है, तो फिर ये इंट्रा सर्वाइकल ही है जो कि सर्विक्स के सब्सटेंस के अंदर है, और ये फिर जो सर्विक्स के सब्सटेंस के अंदर होता है वो पेल्विक मैस की सूरत में होता है, और यूट्रस छोटी सी उसकी टॉप पे होती है, तो उसको तो फिर हमें एब्डोमिनली ही निकालना पड़ता है. देयर इज नो वे ऑफ डूइंग इट वेजाइनली. ठीक है, चलें जी इसके साथ हम एंड करें अब. मैम थैंक यू सो मच, आप बहुत अच्छे हैं. चलें शुक्रिया, मेहरबानी.
अल्लाह हाफिज। मैडम थैंक यू सो मच मैडम, कोई भी इतनी बात